Honorable medical superintendent, faculty members, PG scholars, a very hearty good afternoon to all of you present here. I am Dr. Shabana Noor from Department of Pathology, GPCS Patna. Today I am here to present and give a detailed description of my research work in Hindi. And the topic for my research is scientific evaluation of safety in hijama, inhalation, pressure effect, duration, and skin changes. My guide for this research is Professor Sandeep Kibriya sir, HOD of Department of Pathology and Medical Superintendent of BTPS. And my co-guide and the mentor for this presentation is Dr. Mohammad Tanvi Alam sir, Assistant Professor, CSA Department of BTPS. Without further ado, let's begin. As the topic suggests, we will be today discussing about hijama. So just general info about hijama, what is hijama in relation to Yunani concept. So it is one of the oldest methods of healing, and it is a leading traditional and rational method of treatment used in diverse diseases with variable outcomes since ancient times. Now before I hop on to my need of the study, first we should have a look on the Yunani perception. That on according to classical literature, what hijama is the Yunani scholars. So there is no exact, as far as my knowledge is concerned, I have not come upon any definition of hijama. It's a procedure that is performed by various instruments to evacuate blood, that is fluid mixed with morbid matter, from the body. And this therapy, that hijama procedure, is employed for curative and preventive intent. जितनी भी चीजें होती हैं उसका preventive measure या curation या treatment के purpose से hijama procedure use किया जाता है. Or according to the Yunani perception, it is based on two basic concepts, hijama. The first one is himala, that is the diversion of morbid matter. And the second concept is istapra, that is the excretion of morbid matter from the body. So this is the Yunani perception. Now coming to the hijama benefits, what are the hijama procedure benefits? First, the major benefit that we are going to talk about is musculoskeletal benefits. जितना भी ज़्यादा जो भी हमारे हिजामा procedures के लिए यहाँ पे patient आते हैं या फिर जो भी है उसमें ज़्यादातर जो है 50% से ज़्यादा musculoskeletal related diseases के लिए आते हैं. और इसका reason ये है कि जितने भी हिजामा pain receptors होते हैं musculoskeletal में, वो सारे के सारे disperse हो जाते हैं. Actually, it's like it dilutes the chemical substances, inflammatory mediators, nociceptive substances, and redistributes them away from pain-sensitive structures. जितने भी pain-sensitive nociceptors हैं या endorphins हैं, वो सारे के सारे जो pain-causing area है, वहाँ से disperse हो जाते हैं. इससे क्या होता है? उस local area का pain या inflammation जो है, वो कम हो जाता है. तो musculoskeletal benefit सबसे ज़्यादा है इसमें. अदर बेनिफिट्स भी हैं, उसके अंदर सबसे पहले आता है वैस्कुलर सर्कुलेशन का. इसमें क्या होता है, इट रिस्टोर्स द न्यूरोएंडोक्राइन बैलेंस, एक्सक्रीशन ऑफ एक्सेस हार्मोन्स एंड मेटाबोलाइट्स, फिजियोलॉजी एंड नॉर्मल केमिस्ट्री ऑफ ब्लड एंड टिश्यू फ्लो. वैस्कुलर कंजेशन को रिमूव करता है हिजामा, वैस्कुलर कंजेशन को रिमूव करता है, सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है. अगर कंजेशन है ब्लड वेसल्स में कहीं पे भी और वो रिमूव हो रहा है हिजामा से या जो स्टैग्नेशन है, तो उससे ऑटोमेटिकली जो ब्लड सप्लाई है कैपिलरीज का, लिम्फैटिक्स का, वो इम्प्रूव हो जाता है. और जब सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है तो बहुत सारी ट्रीटमेंट में हम उसको यूज कर सकते हैं. वन ऑफ द ट्रीटमेंट बीइंग एज पेरिफेरल इस्कीमिया, पेरिफेरल इस्कीमिया में भी हम हिजामा प्रोसीजर को यूज कर सकते हैं. अदर बेनिफिट्स अगर हम देखें तो सबसे पहला एक हेयर फॉल भी है. हेयर फॉल में भी हम हिजामा प्रोसीजर यूज करते हैं. हेयर फॉल में कैसे कि जितने भी जो रूट हैं, जो जितने भी डर्मेटोलॉजिक कॉजेज हैं, लाइक द डर्मेटाइटिस, सेबोरिक डर्मेटाइटिस और सीनिया कैपिटिस या जितने भी फंगल इन्फेक्शन हैं, उसकी वजह से हेयर का जो है वो ग्रोथ जो है वो कम हो जाती है. और जो भी इसमें इम्प्रूवमेंट, जो इसका न्यूट्रिशन है वो प्रॉपर नहीं फ्लो होता है. हिजामा से क्या होता है, वहाँ का सर्कुलेशन इम्प्रूव हो जाता है. और जैसे सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा, जो नॉर्मल न्यूट्रिशन है जो हेयर तक पहुँचना चाहिए, जो सौदा के फेस में है, तो वो इम्प्रूव होता है. तो हेयर फॉल में ये काम करता है. ये न्यूरो प्रोटेक्टिव एक्शन भी रखता है. हेडेक या माइग्रेन में जितना भी लाइट, मतलब हेवीनेस होता है हेड में, वो सारी चीजें जो है वो इससे
कम हो जाती है, पिजामा की वजह से, और कार्डियो प्रोटेक्टर भी है कि नेफ्रो प्रोटेक्टर भी है और हिपाटो प्रोटेक्टर भी है। जितनी भी सारी चीजें हैं, जब भी हम स्टारिफिकेशन करते हैं, जब इंजेक्शन डालते हैं, तो एक एंडोजेनस ओपियोइड रिलीज होते हैं हमारे बॉडी में, जिसे बोलते हैं नाइट्रिक ऑक्साइड। ये एक तरीका पेन रिसेप्टर स्टिमुलस को कम करता है और पेन रिलीव करता है। तो जितनी भी चीजें होती हैं वो सारे के सारे जब भी ओपियोइड रिलीज होते हैं, एंडोर्फिन या नाइट्रिक ऑक्साइड, ये सारे के सारे जो है वो पेन रिलीवर तरह काम करते हैं। नाउ कमिंग टू द माइंड नीड ऑफ द स्टडी, मैं इसमें क्या करना, इसमें क्या है, मतलब मैं जिस पे काम कर रही हूँ ये क्या है। नीड ऑफ द स्टडी में ये है कि हिजामा, एज आई ऑलरेडी टोल्ड, इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट मेथड ऑफ फीडिंग ट्रेडिशनल एंड रैशनल मेथड। However, in preceding years, the birth and application of hijama practice has escalated steadily. अभी अगर हम कुछ decades की बात करें तो hijama practice जो है वो कुछ सालों में बहुत ज्यादा बढ़ गया है। Reason being patient की जो patient treatment का जो number है वो ज्यादा बढ़ गया है। तो ये इससे ऐसा क्या हुआ है, मतलब जो भी चीजें हैं ये improvement की तरफ जा रहा है। जैसे पहले जितना hijama हम use करते थे उसके मुकाबले में अभी बहुत ज्यादा बढ़ गया है। तो इसकी जैसी जैसे इसकी मतलब patient पॉजिटिव आउटकम जो रेट है वो बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से क्या है, इसको रिकॉग्निशन और अप्रिहेंशन मिला है। इट हैज लीड टू द अप्रिहेंशन एंड रिकॉग्निशन ऑफ दिस हिजामा थेरेपी। जब कोई चीज बहुत ज्यादा रिकग्नाइज हो जाती है, बहुत ज्यादा उसका इफेक्ट, पॉजिटिव इफेक्ट आता है पेशेंट पे, उसको बहुत ज्यादा रिलीफ मिलता है उससे, तो वो क्या है, वो नेचुरली उसकी डिमांड बढ़ जाती है उस चीज की। तो अभी जो करेंट सिनेरियो है उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो बहुत सारे जो पेशेंट है वो थेरेपीज की तरफ ज्यादा रुझान है। थेरेपीज के थ्रू मसल स्केलेटल या जितने भी बेनिफिट्स हैं उनके लिए उनका एक रहता है कि हम थेरेपी से हमारा ट्रीटमेंट जो है वो आसानी हो जाएगा और उन्हें वो रिलीफ मिलता है। तो इसकी जब डिमांड बढ़ती है, किसी भी चीज की जब डिमांड बढ़ती है, तो अगर यहाँ पे हिजामा ट्रीटमेंट का अगर डिमांड बढ़ रहा है, तो ये हमारा एज अ डॉक्टर और प्रैक्टिशनर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उस प्रोसीजर को, इस प्रोसीजर या इस थेरेपी को और अच्छे से एनहांस करें और अच्छे प्रोटोकॉल डेवलप करें जिससे ये प्रोसीजर और अच्छा और बेहतर बन जाए। This also necessitates more emphasis on safety issues and development of standard operative protocols. क्योंकि अगर किसी चीज की डिमांड बढ़ रही है और वो उसी चीज में है, अगर हम उसकी इम्प्रूवमेंट पे काम नहीं करेंगे तो वो डिमांड जो है वो रुक जाएगी, वो ज्यादा एस्केलेट नहीं करेगी। तो हमारा ये है कि अगर हम डेवलप कर लें स्टैंडर्ड ऑपरेटिव प्रोसीजर्स या प्रोटोकॉल इन सब चीजों के लिए, तो इससे ये होगा कि जो हमारा पेशेंट, जो हमारा मेन मकसद है पेशेंट सेफ्टी, वो एंश्योर रहेगा। इट विल इंश्योर पेशेंट सेफ्टी। एंड हाउ दिस विल बी इंश्योर, अगर हम कह रहे हैं कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिव प्रोसीजर अगर हम फॉलो कर रहे हैं या बना रहे हैं, तो उससे पेशेंट सेफ्टी पे कैसे होगा, वो तब होगा जब प्रोसीजर जो है जो प्रिसिजन और एक्यूरेसी के साथ परफॉर्म किया जाए। प्रोसीजर एक्यूरेसी और प्रिसिजन के साथ तब परफॉर्म किया जाएगा जब हमें एग्जैक्टली पता होगा कि हिजामा को जो करने वाले जो लोग हैं उन्हें करना कैसे है, उन्हें मतलब उन्हें इंस्ट्रूमेंट हैंडलिंग आनी चाहिए, पेशेंट हैंडलिंग आनी चाहिए, वो एनाटॉमिकल साइज का पता होना चाहिए, कितना ड्यूरेशन के लिए करना है, कितना प्रेशर लगाना है, मतलब सारी चीजें वो वाली प्रोटोकॉल जो इसको एनहांस भी करेंगी और प्लस पेशेंट सेफ्टी को देखेगी। इससे क्या है, जब ये सारी चीजें होंगी तो पेशेंट सेफ्टी और ज्यादा बढ़ जाएगी। अगर ये फैसिलिटी डेवलप हो गई तो पेशेंट सेफ्टी बढ़ेगी, तो क्या होगा, ये दोबारा से इसका जो बर्थ है वो बहुत ज्यादा अमेलियोरेट होगा एंड इट विल आल्सो गिव अ पॉजिटिव कनोटेशन ओवर टाइम टू द हिजामा थेरेपी। और जब ये ज्यादा बढ़ेगा तो फिर से ये साइकिल स्टार्ट हो जाएगी कि जो भी चीज है, हिजामा बना, हिजामा एक थेरेपी है जो हम यूज कर रहे हैं, वो बहुत ज्यादा भी बढ़ रहा है, बहुत ज्यादा रिकग्नाइज हो रहा है, पेशेंट इसकी तरफ जा रहे हैं, इसकी तरफ बहुत ज्यादा डिमांड बढ़ रही है। जब भी चीज की डिमांड बढ़ रही है तो हम इसके लिए स्टैंडर्ड एसओपी डेवलप करेंगे या मेजरमेंट्स लेंगे जिससे ये और अच्छा बन जाए, और अच्छा बनेगा तो ये पेशेंट के लिए फायदा होगा। क्योंकि जो भी हम रिसर्च करते हैं, जो भी उसका मेन मोटिव रहता है कि पेशेंट का ट्रीटमेंट, पेशेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या फायदा होगा। तो अगर ये सारी चीजें पेशेंट इंश्योर करेगा कि पेशेंट की सेफ्टी इंश्योर करेगी, उस प्रोसीजर का आउटकम वर्क होगा, तो क्या होगा, ये और ज्यादा एमिलेट, और ज्यादा इंप्रूवमेंट हो जाएगा उसके अंदर, और विद टाइम ये चीज और एस्केलेट करेगी। तो दिस इज द नीड ऑफ माई स्टडी। और अगर अब हम चीजों की बात करें कि जैसे आई हैव टॉक्ड अबाउट इंश्योरिंग पेशेंट सेफ्टी, प्रोसीजर परफॉर्म प्रिसिजन एक्यूरेसी, अगर प्रेसिजन और एक्यूरेसी की अगर बात करें तो ये किन चीजों पर डिपेंड करेगा। जो भी हिजामा का प्रोसीजर है वो फिजिकल और केमिकल पैरामीटर्स होते हैं उसके अंदर। आई विल बी टॉकिंग अबाउट दी फिजिकल पैरामीटर्स। फिजिकल फैक्टर्स अफेक्टिंग दी प्रोसीजर आउटकम, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो हिजामा के पॉजिटिव आउटकम या नेगेटिव आउटकम को
देखते हैं या उसे इम्प्लाई करते हैं, तो उसमें फिजिकल फैक्टर्स क्या क्या हैं जो मेरी स्टडी का पार्ट है? वो ये है कि पहला फैक्टर जो है वो प्रेशर है. प्रेशर इसलिए क्योंकि जब हम हिजामा में जो हम कप्स लगाते हैं, कप्स रखा, पंप्स लगा दिए रैंडमली, हमारे पास कोई भी अभी स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल नहीं है कि हमें कप कहाँ लगाना है, प्रेशर कितना लगाना है, पंप कितना लगाना है, या उस केनिया लोकेशन के हिसाब से कितना है, कितना प्रेशर देना है. अगर हमने ज्यादा दे दिया, बहुत सारे जो साइड इफेक्ट्स आते हैं पेशेंट की, वो फिजिकल पैरामीटर, फिजिकल एक्यूरेसी पे होता है कि अगर बहुत ज्यादा प्रेशर लगा दिए तो क्या होगा, वो स्किन, वहां की जो स्किन है वो डिफॉर्म हो जाएगी, टिश्यू इलास्टिसिटी खत्म हो जाएगी, बहुत सारे हार्मफुल चीजें, मतलब फायदा पहुंचाने से ज्यादा वहां पे नुकसान होगा. और अगर आपने बहुत कम प्रेशर लगाया, बहुत कम प्रेशर लगाया कि बस कब जो है वो बस सस्ट हो गया है, तो क्या उससे वहां पे सर्कुलेशन बढ़ेगा? सर्कुलेशन नहीं बढ़ेगा, हाइपरीमिया नहीं होगा, तो कंजेशन क्या होगा? कंजेशन वहां पे रहेगा लेकिन वो बाहर नहीं आएगा. तो प्रेशर बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है इस प्रोसीजर की डिटरमाइन करने के लिए. दूसरा फैक्टर है ड्यूरेशन का. हम जब कब किया ये वाला हिजामा का जब प्रोसीजर करते हैं तो उसमें ये रहता है कि हम ड्यूरेशन, मतलब कब लगा दिए, उसके बाद 5 मिनट या 10 मिनट, डू वी हैव अ स्टैंडर्ड टाइम कि हमें इस लोकेशन पे, इस पेशेंट पे, इस डिजीज के लिए इतने टाइम के लिए रखना है. अगर ये स्टैंडर्ड बन गया कि हाँ हमें मस्कुलोस्केलेटल पेन अगर नी पर है तो वहां पे अगर हम अकॉर्डिंग टू दी लोकेशन या अकॉर्डिंग टू दी डिजीज हमें इतना टाइम ड्यूरेशन रखना है, अगर हमें वो पता हो तो वो ज्यादा इफेक्टिव है. क्योंकि कभी कभी क्या है कि एक बार जब एक लेवल पे जब स्किन ब्लड फ्लो आता है हिजामा के अंदर, तो उसके बाद एक टाइम के बाद वो इंक्रीज नहीं करता है. एक बार जितना हाइपरी में बहुत प्रेशर से आया, ब्लड फ्लो वहां पे हुआ, स्किन ब्लड फ्लो जो है वहां पे रेगुलेट हुआ, उसके बाद वो स्टैग्नेट हो जाएगा, वो नहीं करेगा, चाहे आप उसको 10 मिनट के लिए रखिए या 15 मिनट के लिए. तो टाइम ड्यूरेशन का फैक्टर और प्रेशर दोनों कोलैबोरेशन से बहुत जरूरी है हिजामा प्रैक्टिशनर्स के लिए. हमें एज अ डॉक्टर या हिजामा प्रैक्टिशनर पता होना चाहिए कि प्रेशर कितना लगाना है और उसका ड्यूरेशन. अगर हम 5 मिनट भी रख रहे हैं, किस बेसिस पे रख रहे हैं, या 10 मिनट रख रहे हैं तो क्यों रख रहे हैं, हमें पता भी होना चाहिए और पेशेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये अच्छा है. तीसरा फिजिकल फैक्टर जो है वो स्किन चेंजेस का है. बहुत सारा फिजिकल, हम जो कफ लगाने के बाद, अभी हम कट्स लगाते नहीं है, वहां पे बहुत ज्यादा हाइपरीमिया हो जाता है, बहुत ज्यादा कंजेशन हो जाता है, टॉक्सिन रिलीज होते हैं, बहुत सारी चीजें. और अगर बहुत कम लगाए तो बिल्कुल वहां पर कोई ब्लड फ्लो होता भी नहीं है. तो जो भी स्किन चेंजेस है, फिजिकल पैरामीटर, वो भी बहुत बहुत सारी चीजें बता देते हैं. अगर बहुत ज्यादा डार्क पैच पड़ गया तो आप फिजिकली बता सकते हैं कि या तो इसके बॉडी में बहुत ज्यादा कंजेशन है, टॉक्सिन बहुत ज्यादा है, या उस पर्टिकुलर एरिया पे वो बहुत ज्यादा रिलीज है. स्टैग्नेशन अगर कम है, इसके भी लेवल्स होते हैं कि कलर का, कलर कोड के हिसाब से, कि बहुत ज्यादा अगर लाइट है तो आपका हेल्दी सर्कुलेशन है, थोड़ा सा प्रेशर लगाने पर थोड़ा सा हाइपरेमिक होना बहुत नेचुरल है, लेकिन उसका भी एक लेवल बहुत ज्यादा हो रहा है, बहुत ड्यूरेशन के लिए रह गया या प्रेशर ज्यादा हो गया, तो स्किन चेंजेस का क्या रहेगा वहाँ पे? तो इससे हम इंस्पेक्शन से ही पता कर सकते हैं कि अच्छा इस बंदे को कुछ सर्कुलेटरी प्रॉब्लम है. ये सारी चीजें हमें कैसे पता चलेंगी? स्किन चेंजेस से. तो ये तीनों बेसिक फैक्टर्स हैं जिसके प्रोटोकॉल्स के बारे में हम आगे बात करेंगे, या जो मैंने रखा हुआ, प्रेशर, ड्यूरेशन और स्किन चेंजेस इन रिलेशन टू हिजामा. और अगर ये सारी चीजें जो मैंने आपको अभी बताई कि प्रेशर हम स्टैंडर्ड कर लें, उसके बाद हम यहाँ का ड्यूरेशन प्रॉपर अगर हमारे पास हो, स्किन चेंजेस या स्किन मार्क्स है उसका जो हमें इम्प्लीकेशन है वो पता हो, तो उसकी वजह से जो भी हमारा जो प्रोटोकॉल डेवलप करेंगे उसमें कितना ज्यादा फायदा होगा, बहुत ज्यादा फायदा होगा. इसलिए क्योंकि अब इसकी अगर हम सिग्निफिकेंस की बात करें कि मेरी नीड ऑफ दिस स्टडी की सिग्निफिकेंस क्या है, क्योंकि अगर अभी के करंट सिनेरियो में अभी तक फिलहाल कोई भी प्रोटोकॉल डेवलप नहीं करा गया है फिजिकल पैरामीटर्स पे हिजामा पे. केमिकल कॉन्सिक्वेंस पे बहुत सारे काम हुए हैं हिजामा पे, जिसके अंदर बहुत सारे रिसर्च हुआ केमिकल रिलेटेड, पैथोलॉजिकल केमिकल रिलेटेड, जिसके अंदर बताया गया कि हीमोग्लोबिन लेवल बढ़ जाता है, ट्राइग्लिसराइड्स कम हो जाते हैं, शुगर लेवल जो है वो रिड्यूस हो जाता है, थैलेसीमिया पेशेंट में बहुत हेल्पफुल है, हेमोफीलिया ए में इसका रिजल्ट आया है. ये सारी स्टडीज हो रखी है कि केमिकल पैरामीटर्स पे. अगर हम फिजिकल पैरामीटर्स की बात करें तो ये स्टडीज जो है, जितनी भी स्टडीज अभी हुई है वो सारी की सारी कपिंग थेरेपी पे हुई है, हिजामा पे नहीं हुई है. व्हेन वी टॉक अबाउट हिजामा, हिजामा मींस इंसिजन. अगर वहां स्कारिफिकेशन नहीं है तो वो हिजामा नहीं है. तो हमें सबसे पहले तो डिफ्रेंशिएट करना है कि कपिंग थेरेपी क्या है हिजामा क्या. एंड टुडे आई विल बी सोनली टॉकिंग अबाउट हिजामा. सो व्हाट विल दिस स्टडी डू, दिस The Hijama practitioners who will be performing these procedures, they will gain more knowledge concerning the quantified application of pressure. When I say quantified application of pressure, मतलब pressure की value पता होगी. अगर जो negative pressure हम लगा रहे हैं
वो कितना है, -300 mmHg जा रहा है, -200 mmHg जा रहा है, 225 mmHg जा रहा है, मतलब क्वांटिफाइड एप्लीकेशन हमें पता है कि आप कितना ही प्रेशर दे रहे हैं इस जगह पे, तो ये नुकसान नहीं करेगा, उल्टा फायदा होगा, स्किन ब्लड प्रमोट करेगा. एंड ड्यूरेशन, क्वांटिफाइड एप्लीकेशन और ड्यूरेशन, ड्यूरेशन नॉट अ रैंडम 5 मिनट और 10 मिनट और 15 मिनट अकॉर्डिंग टू आर फिजिबिलिटी, बट अकॉर्डिंग टू द रिसर्च एंड अकॉर्डिंग टू द पेशेंट ट्रीटमेंट कि हमें उसमें कितना चाहिए, उसके हिसाब से एक क्वांटिफाइड ड्यूरेशन होना चाहिए कि इतने ड्यूरेशन में ही हमें वो कफ निकालने हैं. इन फर्दर सैनिटाइजेशन ऑफ पिजामा टेक्निक एसोसिएटेड विद बेटर आउटकम एंड वेलबींग, जाहिर सी बात है अगर प्रेशर का, ड्यूरेशन का, स्किन चेंजेस का, इन सब का एक क्वांटिफाइड एप्लीकेशन हम करें, हमें पता हो कि हम कितना कर रहे हैं, उसकी वैल्यूज हो हमारे पास, तो जो भी उसका आउटकम होगा वो ज्यादा से ज्यादा बहुत फायदा करेगा हमारे लिए भी, पेशेंट के लिए भी, और हिजामा थेरेपी के प्रोपोगेशन के लिए भी. सो द रिजल्ट ऑफ माई नीड ऑफ दिस स्टडी विल बी दैट इट विल हाईलाइट दिस रैशनल एंड प्रॉमिसिंग रेजिम फॉर प्रमोशन एंड प्रिवेंशन ऑफ हेल्थ एज वेल एज मैनेजमेंट ऑफ वेरियस रेंज ऑफ इलनेस एंड डिजीजेस. बहुत सारी डिजीजेज हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो सिर्फ इसकी क्वांटिफिकेशन से ही हम उसको इम्प्रूव कर सकते हैं. Now coming to my literature review. As I have already talked ki cupping therapy or hijama, there is a difference between cupping and hijama. So first have a look at what cupping is. Cupping mein kya karte hain? Suction cups are applied to certain skin areas for therapeutic purposes. That is also known as dry cupping. Iske andar hum suction cups lagate hain, pressure lagate hain aur chhod dete hain aur hata dete hain. Ye jo hai ye cupping therapy hai. या ड्राई कपिंग बोले या कपिंग थेरेपी, ये दोनों सिनोनिमस हैं. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट हिजामा, हिजामा इन्वॉल्व्स द सुपरफिशियल स्कारिफिकेशन ऑफ द स्किन इन कंजंक्शन विद सक्शन. कपिंग प्लस स्कारिफिकेशन इज हिजामा. सक्शन करा, कप्स लगाए, सक्शन करा और स्कारिफिकेशन, जो हम इंसिजन देते हैं जिससे ब्लीडिंग बाहर होती है, जिससे कंजेशन बाहर आता है, पॉजिटिव पैथोलॉजिकल सक्शन बाहर आते हैं, अगर उस प्रोसीजर में इंसिजन से ये हो रहा है तब हम उससे हिजामा कहेंगे, अदरवाइज इट इज नॉट हिजामा. ये जितने भी टर्म जो अभी बोला जाता है कि हिजामा, ड्राई कपिंग एंड वेट कपिंग, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट यूनानी क्लासिकल लिटरेचर में आज तक नहीं है. और इसमें एक चीज ये भी है कि हिजामा का एक 2014 में मोहम्मद एल साले एक प्रोफेसर है, उन्होंने एक तैबा थ्योरी निकाली है, प्रपोज की है, जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने इसमें प्रपोज करा है ट्रिपल एस टेक्निक. हिजामा को अब जो है सक्शन, स्कारिफिकेशन एंड सक्शन, फर्स्ट सक्शन, उसके बाद स्कारिफिकेशन, इंसिजन और दोबारा से एक सक्शन, ट्रिपल एस टेक्निक. दिस हैज बीन कॉइंड बाय मोहम्मद साले, हु हैज आल्सो गिवन द ताइबा थ्योरी फॉर हिजामा, व्हिच डिफाइंड द क्लियर डेफिनेशन ऑफ हिजामा हैज बीन इंप्लाइड इन द थ्योरी. नाउ व्हाट इज ताइबा थ्योरी? दिस थ्योरी इज नेम्ड आफ्टर द city or the university that is located in Saudi Arabia, Taiba, and this was proposed by Dr. Muhammad, Professor Muhammad M. Saleh in 2014, and he has given a tremendous and a very good definition, or you can say a fulfillment of hijama. According to him, the definition of hijama is a minor surgical excretory procedure. Minor surgical procedure is fine. Excretory procedure, why we are saying excretory? बिकॉज जब हम इंसिजन देते हैं वहां से जो ब्लड निकलता है दैट इज नॉट जस्ट प्लेन ब्लड, इट कंटेन्स सीपीएस, दैट इज द कॉजिकल पैथोलॉजिकल सब्सटेंस दैट इज कॉजिंग दैट पर्टिकुलर डिजीज. उस डिजीज को जो कॉज कर रहा है, जो पर्टिकुलर चीज है, वो सारे चीजें, जो भी टॉक्सिन्स होती है, मेटाबोलाइट्स या जो एक्सेस मेटाबोलाइट, जो भी चीजें, वो सारी रिलीज होती है. दैट इज वाई इट हैज बीन टर्म्ड एज एक्सक्रीटरी प्रोसीजर. हिजामा इज अ एक्सक्रीटरी प्रोसीजर दैट क्रिएट्स सुपरफिशियल स्किन स्कारिफिकेशन to open skin barrier. Superficial skin scarification means the scarification or the incision that is superficial. वो बहुत ज़्यादा deep नहीं होती है. When we talk अगर हम incision की बात करें तो ये है कि superficial है, एक deep है. हम क्या करते हैं कभी कभी जब हम cuts ही लगाते हैं, हमारे पास उससे भी कोई protocols नहीं है. We just make longitudinal cuts क्योंकि हमारी books में लिखा है कि जो शगाव लगाना है वो लंबाई में लगाना है. लेकिन हमारी body पे longer lines भी हैं, वो हर जगह लंबाई में नहीं है. तो इंसिजन जो है सही डायरेक्शन में और उसकी डेप्थ, वो भी बहुत जरूरी है. अगर आपने प्रेशर भी मान लीजिए बहुत मतलब सही लगा दिया है, ड्यूरेशन का भी आपने ध्यान रखा है, लेकिन जो इंसिजन हैं वो अगर बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा डीप चले गए, तो हो सकता है कि इट माइट कट
some nerve, cutaneous innervations, या जितनी भी चीजें जो अंदर सर्कुलेटरी लिम्फैटिक चैनल्स हैं वहां पे, अगर वहां पे एक भी तरह सा ब्लीडिंग रुकेगी नहीं, तो जिस चीज के लिए आप करेंगे उससे ज्यादा तो वो नुकसान हो जाएगा वहां पे. तो ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. कमिंग बैक टू दिस सेरेब्रोक्यूटरी एंड इट्स डेफिनेशन, इट ऑल्सो क्रिएट्स अ प्रेशर देते हैं. जब हम सुपरफिशियल स्कारिफिकेशन करते हैं, स्किन बैरियर ओपन करते हैं, एक प्रेशर, और जब वो कप लगा होता है, एक प्रेशर ग्रेडियंट बनता है. प्रेशर ग्रेडियंट बनता है लो और हाई का. इसमें क्या होगा, एन अट्रैक्शन फोर्स अक्रॉस द स्किन एंड अंडरलाइन कैपरीज टू ड्रेन इंटरस्टीशियल फ्लूइड्स एंड एनहांस ब्लड क्लियरेंस एंड वेस्ट एक्सक्रीशन थ्रू स्किन. ये हिजामा की लेटेस्ट रीसेंट डेफिनेशन है अकॉर्डिंग टू दी पेपर, जिसे सर मोहम्मद साले ने किडनी के एक्सक्रीशन से और पस इवैक्यूएशन से सिनोनिमस या डिफ्रेंशिएट करके बताया है कि वो उसके अकॉर्डिंग है. वो भी इसलिए क्योंकि जब हम स्किन में इंसिजन्स लगाते हैं, ये जो नेगेटिव प्रेशर की जो मैं बात कर रही थी, वो ये है कि अगर हम कह रहे हैं कि नेगेटिव प्रेशर बन रहा है, तो नेगेटिव प्रेशर जो है वो कैसे उसमें रहेगा. प्रेशर जो भी है, कोई भी चीज अगर हम केमिकली या फिजिकली देखें तो हायर से लोअर जाती है. तो वो जो है जब हम चेक करते हैं, ये जो हाई से लोअर जो प्रेशर जाता है वो क्रिएट करता है नेगेटिव प्रेशर उस एरिया में. उससे क्या होगा, वहां का जब स्किन उठेगा, वहां पे सारा सर्कुलेशन बढ़ रहा है, वहां के लिम्फैटिक चैनल्स या ब्लड वेसल्स जो भी है वो एकदम से डायलेट हो जाती है. दैट कॉजेस हाइपरीमिया. उस हाइपरीमिया की वजह से वो स्किन मार्क्स आते हैं. तो दिस थ्योरी, दिस साइबर थ्योरी has synonymous effect like kidney excretion and pus evacuation. अब इन्होंने इसको कैसे define करा है, kidney से. और ये देखिए जो आपको ये red वाला जो ये दिख रहा है, ये हमारा हिजामा का है. हिजामा का mechanism है, जो वो cup है वो blue वाला वो cup है, और जो red वाला black वाला बना हुआ है, that is the upliftment of the skin. वो है जैसे ही होता है जितना भी hemolyzed blood होता है. और हाँ, एक और चीज, जब हिजामा करते हैं जो भी blood आता है, that is not intact blood. जो भी आपके बॉडी का खराब ब्लड होता है, हीमोलाइज्ड ब्लड होता है, डिरेंज या टूट गया है, और वो सारी चीजें, जितने भी मतलब टॉक्सिक बेकार चीजें जिसकी आपकी बॉडी को जरूरत नहीं, वही इन कैपिलरीज से बाहर आ सकती हैं, क्योंकि इसका डायमीटर ही इतना होता है. बाकी जितने भी इंटैक्ट है वो वही रहते हैं. तो इससे ये है कि जितना भी आपका खराब खून है या हीमोलाइज ब्लड है, वो आपने एक्सक्रीशन इंसिजन से बाहर निकाल दिया. अब क्या होगा, एज अ रिप्लेनिशमेंट, जैसे भी ब्लड का जो है रहता है कि आरबीसी 120 डेज के बाद वैसे भी मर जाते हैं, और दूसरे आरबीसी उसकी जगह पे प्रोड्यूस होते हैं, तो क्या है, आपका हीमोलाइज हटा बना, वहां पे आपके न्यू ब्लड सेल्स आ गए. न्यू ब्लड सेल्स आ जाएंगे तो वो सर्कुलेशन आपका ऑलरेडी हेल्दी, मतलब हेल्दी कर देगा. और जितनी भी हमारी डिजीजेस जो हेमाटोलॉजिकल डिजीजेस हैं, वो सारी की सारी सर्कुलेशन बेस्ड है. अगर आपका सर्कुलेशन हेल्दी है तो नो डाउट कि आपका ऑलमोस्ट सारी चीजें, जो भी आपका सिस्टम फंक्शन होगा, हेपेटो का हो, किडनी का हो, या लंग्स का हो, जो भी हो, अगर आपका सर्कुलेशन प्रॉपर है, तो ऑटोमेटिकली ये सारा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये सारे फंक्शन भी आपके प्रॉपर करेंगे. दूसरी साइड पे जो इमेज है, दैट इज द यूरिनरी एक्सक्रीशन, जिससे इन्होंने डिफ्रेंशिएट किया है टाइबर थ्योरी. एफरेंट एंड एफरेंट आर्टेरियोल्स हैं, ग्लोमेरुलर कैप्सूल है, यहाँ से कैसे जाता है. अब इसके चार इसके अंदर स्टेप्स बताए गए हैं, दैट इज फिल्ट्रेशन, रिजॉर्प्शन, सिक्रीशन एंड एक्सक्रीशन. हिजामा के प्रोसीजर में भी ऐसे ही होता है, उसमें क्या है, लेकिन क्लेंजिंग आती है फिल्ट्रेशन के बाद, क्लेंजिंग फिर एक्सक्रीशन. दैट वाज अ पिक्टोरियल डेमोंस्ट्रेशन ऑफ किडनी एक्सक्रीशन एंड हिजामा रिलेशन. नाउ वी विल कम टू इट्स डिफरेंशिएशन. इसमें क्या है, एक्सक्रीशन थ्रू किडनी एंड एक्सक्रीशन थ्रू हिजामा. अगर हम सिर्फ रूट की बात करें तो किडनी का क्या है, नेचुरल रूट है, इट डज नॉट नीड स्किन स्कारिफिकेशन. और जो हम हिजामा से कर रहे हैं, that is an artificial way of taking out the excessive or hemolyzed blood. दोनों में ही काम हो रहा है, excretion का, but ये natural है, ये artificial है. अब steps की बात करें, जो मैंने अभी बताया, kidney के procedure से क्या क्या steps होते हैं. पहला होता है filtration, जो glomerulus से bomus capsule तक जाता है, वहां पे filter होता है, secretion होता है, फिर वहां से जब secretion हो जाता है तो उसमें क्या है, बहुत सारी जो electrolytes है वो वापस से reabsorb हो जाते हैं. रीअब्सॉर्प्शन के बाद जो चीज, जो फिल्ट्रेट बचता है वो एक्सक्रीट होता है. हमारे हिजामा प्रोसीजर में क्या है, रीअब्सॉर्प्शन नहीं होता. जो भी आपका एक्सेस में जो भी चीज है, हमारा रीअब्सॉर्प्शन नहीं होगा. फिल्ट्रेशन ऑफ द कैपिलरी ब्लड, क्लेंजिंग होगा इंटरस्टीशियल स्पेस का, और एक्सक्रीशन होगा वेस्ट प्रोडक्ट का और एक्सेस फ्लूइड का. जो वेस्ट प्रोडक्ट का है, टाइबर थ्योरी के अकॉर्डिंग, दैट इज नोन एज CPS, पॉजिटिव पैथोलॉजिकल सब्सटेंस. ये वो चीजें हैं जो अलग अलग डिजीज के लिए डिफ्रेंशिएट करेंगी, बट दे आर द मेन पैथोलॉजिक कॉज ऑफ दैट अकरिंग डिजीज. कैपिलरी टाइप्स की बात करें तो एक्सक्रीशन में जो होता है वो नॉन डायस्ट्रम फेनेस्ट्रेट होता है, और
हमारा जो है वो डायफ्राम फेनेस्ट्रेट है. मटीरियल एक्सक्रीटेड अगर देखा जाए तो किडनी के थ्रू सिर्फ क्रिस्टलॉइड्स ही एक्सक्रीट होते हैं क्योंकि वो हाइड्रोफिलिक होता है. हमारा जो हिजामा का जो ट्रीटमेंट है इससे क्रिस्टलॉइड्स और कोलॉइड्स की जो बड़े बड़े जो मॉलिक्यूल्स हैं वो सारी की चीजें जो है वो लाइपोप्रोटीन या बीटा लाइपोप्रोटीन जो भी हेवी मतलब किडनी जो इसकी पेनिट्रेशन से नहीं निकल सकते किडनी के फिल्ट्रेशन का जो है वो 12 to 16 नैनोमीटर का रहता है उससे नहीं होता. हमारा जो जो आप इंसिजन डालते हैं उसका जो पेनिट्रेशन होता है वो थोड़ा सा ज्यादा होता है तो इससे क्रिस्टलॉइड्स और कोलॉइड्स दोनों ही आपके बाहर आते हैं. अगर हम फिल्ट्रेशन और एक्सक्रीशन फोर्सेस की बात करें तो कौन कौन से प्रेशर्स जो है वो इन्वॉल्व है. ग्रोमेरुलर कैपिलरी हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर, प्लाज्मा प्रोटीन का परमेबिलिटी और ऑस्मोटिक सॉल्यूट, ये किडनी का है. और अगर हम हिजामा में देखें तो इसमें जो प्रेशर होता है ये है कैपिलरी का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर होता है. और इसमें जो किडनी में होता है वो प्लाज्मा का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर होता है. और ये जो हिजामा में है वो नेगेटिव प्रेशर है, कप का कैपिलरी हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है और ऑस्मोटिक प्रेशर है. अब फिल्ट्रेशन का अगर हम रेट देखें तो किडनी जो है फर्स्ट बीइंग इट्स नेचुरल ये कंटिन्यूअसली एक्सक्रीट करती है. तो अगर एक बार में अगर हम देखा जाए तो ये 10 mmHg एक बार में आउट हो जाता है क्योंकि कंटिन्यूअसली वर्क करता है. हिजामा क्या है, एक तो ये आर्टिफिशियल प्रोसीजर है और इससे जो एक टाइम में जो बाहर आता है जो भी वेस्ट प्रोडक्ट बाहर आता है वो फिल्ट्रेशन के थ्रू उसका जो रेट है प्रेशर है 163 to 433 mmHg. और नॉर्मल का देखें और इसका कंपेयर करें तो ये 16 to 43 टाइम बहुत ज्यादा है हमारे रीनल फिल्ट्रेशन के अकॉर्डिंग. हाँ, इसका ड्रॉबैक है कि ये हिजामा जो है ये आर्टिफिशियल है, ये वन टाइम एक्सक्रीशन है और किडनी का जो है वो नेचुरल एक्सक्रीशन है, कम निकल रहा है लेकिन बहुत ज्यादा मतलब कंटिन्यूसली निकल रहा है. लेकिन अगर एक टाइम में भी अगर कोई एक बहुत ज्यादा कंजेशन है कहीं पे मवाद भरा है या कुछ भी चीजें हैं उसका अगर हम बाहर उसको निकालना चाह रहे हैं तो अगर एक टाइम में 16 to 43 अगर 10 टाइम्स भी ज्यादा एक्सक्रीशन हो रहा है तो वहां पे तो लोकल टाइम के लिए वैसे तो रिलीफ हो जाएगा बहुत ज्यादा. इसीलिए इससे रिलीफ मिलता है. बहुत सारे जो पेशेंट नी जॉइंट पेन के लिए आते हैं या लंबागो के लिए आते हैं या लो बैक पेन के लिए आते हैं उनका पहला क्या रहता है कि हमें हिजामा कराना है. हिजामा कराने के बाद हमें आराम मिलता है. क्यों? क्योंकि फिल्ट्रेशन रेट इसका बहुत ज्यादा है. इतने भी ये सारे CPS मटीरियल है बहुत ज्यादा लेवल पे ये बाहर निकलता है. और दूसरा ये कि जब हम कट्स लगाते हैं तो ब्लड आता है उसके साथ एंडोल्फिन्स भी रिलीज होते हैं. तो मैंने भी बताया नाइट्रिक ऑक्साइड वो क्या करता है पेन रिलीविंग एजेंट है. जैसे ही वो निकलेगा पेन भी रिलीव हो जाता है, पॉजिटिव पैथोलॉजिकल सब्सटेंस से उसका क्लियरेंस भी हो जाता है और पेशेंट रिलीज रहता है. कंटिन्यूइंग अगर हम फिल्ट्रेट की बात करें तो किडनी के थ्रू जो एक्सक्रीशन होता है वो प्राइमरीली जो है यूरिन है जिसके अंदर वाटर और इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं और बहुत जो पानी होता है वाटर कंटेंट होता है वो रिजॉर्प्शन सेकंड स्टेज में होता है. सॉरी थर्ड स्टेज प्रोसीजर में जो भी है रिजॉर्प्शन में वापस चला जाता है. हिजामा के थ्रू जो एक्सक्रीशन होता है वो इंटरस्टिशियल फ्लूइड्स का, फिल्टर फ्लूइड्स का, ब्लड कैपिलरीज का और क्रोमैटिक कैपिलरी ब्लड लाइक मटीरियल का एक्सक्रीशन होता है. एक्सक्रीशन पाथवे देखा जाए तो वो यूरिनरी पाथवे है और हिजामा में स्किन इंसिजन्स लेते हैं, बेड कपिंग थेरेपी प्लस कपिंग प्रेशर. मतलब बेड कपिंग थेरेपी इज ऑल्सो नॉट हिजामा, यू कैन नॉट से दैट इट इज हिजामा, यू कैन से दैट इट इज अ ट्रेडिशनल कपिंग थेरेपी बिकॉज इन चाइनीज मेडिसिन ऑल्सो दे यूज द सेम प्रोसीजर दे एज एक्यूपंचर और कपिंग थेरेपी. एंड द मेजर फंक्शन कमिंग मेजर फंक्शन ऑफ द एक्सक्रीशन टू किडनी क्लियर ब्लड फॉर मेटाबॉलिक वेस्ट, एसिड बेस बैलेंस, हीमोपोएटिक ग्रोथ. ये चीजें जो है ये किडनी का मेजर फंक्शन है या उसके फायदे हैं. अगर हम हिजामा के सिग्निफिकेंस देखें तो इट क्लियर द इंटरस्टिशियल स्पेसेस एंड ब्लड फ्रॉम पॉजिटिव पैथोलॉजिकल सब्सटेंस. जो भी CPS मटीरियल वहां पे कलेक्टेड है वो ब्लड वो बाहर आ जाता है. जितना भी वेस्ट मटीरियल है एक्युमुलेटेड वो आता है. बायोलॉजिकल एंड केमिकल सब्सटेंस वो सारे हिजामा के स्कारिफिकेशन से बाहर आते हैं. इट हैज थेरेप्यूटिक एंड प्रिवेंटिव रोल इन मेनी डिफरेंट डिजीजेस. रिजॉर्प्शन की बात करें तो मैं आपको बता चुकी हूँ कि किडनी में जो है रिजॉर्प्शन होता है और हिजामा थेरेपी में परमानेंट एक्सक्रीशन हो जाता है, उसमें से कुछ भी वापस रिजॉर्व नहीं होता. ये किडनी फिल्ट्रेशन और हिजामा का टैबा थ्योरी के रिलेशन में उन्होंने इस चीज को करके देखा था. और इन्होंने एक और चीज के सिनोनिमस बताया है, दैट इज एब्सेस. एब्सेस इवैक्यूएशन जो पस फॉर्म हो जाता है उसमें भी हम ये प्रोसीजर करते हैं. उसमें भी हम इंसिजन ब्लेड से सर्जिकल ब्लेड से इंसाइज करके ब्लड बाहर या जो भी वहां का मटेरियल होता है वो बाहर निकालते हैं.
इससे और हिजामा का क्या रिलेशन है या क्या डिफरेंस है इसके बारे में हम बात करेंगे। इसमें ये रहता है कि इसमें भी जो भी सबसे पॉइंट ऑफ इंफ्लेमेशन, जो सबसे ज्यादा पॉइंट वीक पॉइंट होता है वहां पे हम इसमें प्रिक करते हैं या इंसाइज करते हैं, इंसिजन देते हैं, पस बाहर निकालते हैं, ब्रेसिंग कर देते हैं। सेम प्रोसीजर वी डू इन हिजामा, बट हाउ इट इज डिफरेंशिएटेड दिस वी विल लुक एट नाउ। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, and as we all know, abscess excretion, evacuation, and excretion through hijama, both are artificial methods. Mechanism of action in abscess, इसमें क्या होता है? Pyogenic inflammation is localized into abscess cavity by activity of immune system. जितनी भी pyogenic inflammation होता है, वो वहाँ पे collect हो जाता है. Excretion through hijama में क्या है? CPS, cellular byproducts, metabolic waste products, free radicals, chemicals, biological substance, ये सारे के सारे discharge होते हैं blood mix के साथ. Purpose of incision, जब हम पस के लिए या आपसेस के लिए जो हम आईएनडी करते हैं उसको क्या इंक्रीम करते हैं कि हम पस को ड्रेन करते हैं, नेक्रोटिक और लिक्विफाइड टिश्यूज और टॉक्सिन्स निकालते हैं। हम जो हिजामा में इंसिजन लेते हैं, जो इंसिजन दिया जाता है, उससे क्या है, पॉजिटिव पैथोलॉजिकल सब्सटेंस को एक्सक्रीट करते हैं, बाय प्रोडक्ट एक्सक्रीट करते हैं केमिकल एंड बायोलॉजिकल सब्सटेंस। अब इसका रिजल्ट देखते हैं, जब हम आपसेस से पस इवैक्यूएट कर देते हैं, दैट रिजल्ट्स इन सब्सिडेंस ऑफ इंफ्लेमेशन। जो इंफ्लेमेशन, लोकल इंफ्लेमेशन है, वो सबसाइड हो जाएगा, बट थ्रू हिजामा सब्सिडेंस ऑफ पैथोलॉजी, पैथोलॉजी का सब्सिडेंस, मतलब जो वो चीज कॉज कर रहा है, द कॉजेटिव पैथोलॉजिकल सब्सिडेंस अगेन एंड अगेन वो सबसाइड, मतलब पैथोलॉजी पे जो काम करता है वो हिजामा के एक्सप्रेशन से है। तो दिस सो ये हमारा रिजल्ट है। अगर हम प्रेशर एप्लीकेशन की बात करें कि अब एब्सेस में और हिजामा में जो हम प्रेशर अप्लाई करते हैं उसका क्या है, प्रेशर अप्लाइड इन एब्सेस इंसिजन एंड इवैक्यूएशन इज टू इवैक्यूएट द एब्सेस कैविटी एंड टू ब्रेक पस सॉकेट। इन एक्सक्रीशन थ्रू हिजामा वैक्यूम नेगेटिव प्रेशर एक्सक्रीट सीपीएस एंड कलेक्टेड टिश्यू फ्लूइड अक्रॉस स्किन इंसिजन देन टू फिल्टर इंट्रावास्कुलर फ्लूइड फ्रॉम सीपीएस। इसमें जितनी भी यही वाली है कि जितनी भी सीपीएस मटेरियल है वो सारे इंटरस्टिशियल फ्लूइड या इंट्रावास्कुलर फ्लूइड जितने भी, मतलब कैपिलरी लेवल तक वहां पे जो भी सीपीएस मटेरियल प्रेजेंट होगा वो एक्सक्रीट हो जाएगा हिजामा के थ्रू। इंपॉर्टेंस क्या है, एब्सोल्यूट नेसेसरी टू ट्रीट लोकलाइज पायोजेनिक एब्सेस में क्या है, पायोजेनिक इन्फेक्शन लोकलाइज है वहां पे, हाँ बहुत जरूरत है। और अगर हिजामा में हम देखें कि इसका हमें प्रिपरेशन या इसका मैनेजमेंट करना कहाँ पे है, so this is recommended for prophylaxis and a therapeutic line of treatment for many diseases. बहुत सारी ऐसी diseases हैं अगर हम देखें तो उसके अंदर ये है कि line of treatment जो diseases का है उसको as a prophylaxis पहले, I mean बाद में, या फिर as a pre-treatment, as a precautionary treatment हम हिजामा use कर सकते हैं। और अगर medication की बात करें तो जब हम IND करवाते हैं abscess के पास evacuation में तो उसके बाद antibiotics are very necessary because it is a breeding ground. It might lead to infection. हिजामा के प्रोसीजर में इंसिजन हम देते हैं, सारे प्रोसीजर करते हैं, बट हिजामा में आज से कोई एंटीबायोटिक्स की नीड नहीं है, अनलेस एंड अंटिल बहुत ज्यादा, वही बात है, अगर ज्यादा तेज कट लगा दिया, डीप कट लगा दिया, ये सारी चीजें अगर आपने वो सारा प्रोसीजर प्रोटोकॉल के हिसाब से फॉलो कराए तो आई डोंट थिंक कि एंटीबायोटिक्स की जरूरत पड़ेगी वहां पर। नाउ इफेक्ट ऑफ निगलेक्ट, अगर इवैक्यूएशन एब्सेस का पस का वो हमने प्रॉपर नहीं करा, प्रोटोकॉल देखिए हर चीज के लिए, चाहे वो पस इवैक्यूएशन में हो, चाहे ये हिजामा में हो, या हम कोई से भी प्रोसीजर करें, प्रोटोकॉल फॉलो करना बहुत जरूरी होता है प्रैक्टिशनर के लिए भी, इसके रिजल्ट के लिए और पेशेंट की सेफ्टी के लिए। तो अगर यहाँ पे भी अगर हमने निगलेक्ट कर दिया कि कहीं पे पस इवैक्यूएशन में या हमसे कोई गलती हो गई, लापरवाही हो गई, इंसिजन ठीक से नहीं लगाया, मेन पॉइंट पे फिट नहीं करा, या पूरा पस नहीं निकाला हुआ, तो उसकी वजह से वहां पे क्या प्रॉब्लम आ जाएगी, टॉक्सीमिया और सेप्टिसीमिया, वही इंफेक्शन, दैट इज व्हाई एंटीबायोटिक्स आर नीडेड। और लेकिन हाँ बस ये है कि वो कॉम्प्लिकेशन जो है वो ज्यादा सीरियस नहीं होगी दोनों में ही। और ये अगर इसमें निगलेक्ट कर दिया जाए हिजामा के प्रोसीजर में, अगर हम प्रॉपर नहीं करें, वहां पे क्या होगा, ग्रेजुअल एक्युमुलेशन ऑफ हार्मफुल सब्सटेंसेस, बट दैट विल आल्सो नॉट बी अ सीरियस कॉम्प्लिकेशन। ये तैबा थ्योरी थी, उसकी डेफिनेशन एंड इट्स रिलेशन विद किडनी फिल्ट्रेशन एंड पस इवैक्यूएशन। नाउ कमिंग टू माय प्रेशर ड्यूरेशन एंड स्किन चेंजेस, फिजिकल पैरामीटर्स, मैंने इंसिजन की बात जब करी तो आई टोल्ड दैट इट हैज टू बी अकॉर्डिंग टू द लैंगर लाइन। व्हाट आर लैंगर लाइन, दीज आर टोपोलॉजिकल लाइंस दैट आर इन अलाइनमेंट विद नेचुरल ओरिएंटेशन ऑफ कोलाजन फाइबर्स इन द डर्मिस। जो हमारी सबसे ऊपर की लेयर है
उसमें जो लाइन बनी हुई है वो टोपोलॉजिकल लाइन है, नेचुरल लाइन है, एंड द स्टैंडर्ड भी लाइज पैरेलल टू द अंडरलाइन मसल फाइबर. तो डर्मिस पे जो हमारी लैंगर लाइन है वो मसल फाइबर के लेवल तक पैरेलल है, मतलब ऊपर भी अगर वो स्ट्रेट है तो मसल लेवल तक भी वो पूरी स्ट्रेट है, मतलब जो भी पैरेलल है. दैट मीन ये जो इमेज देख रहे हैं ये लैंगर लाइन की फ्रंट एंटीरियर एंड पोस्टीरियर इमेज है. इसमें जो हमारे यूनानी में जो कहा है कि जो शिगाफ है वो लंबाई में लगाना है अकॉर्डिंग टू द लैंगर लाइन. कैन बी सी कि हर जगह लॉन्गिट्यूडनल लाइन्स ही हैं, कहीं सर्कुलर लाइन्स हैं, कहीं वर्टिकल है, कहीं ऑब्लिक है, और ये सारे मसल के लेवल तक पैरेलल है. मतलब अगर हम कोई भी कट ऊपर ले रहे हैं इन अकॉर्डिंग विद द लैंगर लाइन, तो ये चांसेस है कि इसका जो मतलब इसकी जो साइड इफेक्ट्स है वो कम होंगे या स्कारिंग जो है वो उसकी हीलिंग जल्दी हो जाएगी. तो इफ इंसिजन आर मेड इन द डायरेक्शन ऑफ लैंगर लाइन दे टेंड टू हील बेटर. जो हम मार्क्स लगा देते हैं या बहुत किसी का होता है कि 2-3 हफ्ते में हील हो गया, किसी का बहुत 3-4 दिन में खत्म हो जाता है, किसी का बहुत टाइम लग जाता है, महीनों भर हो जाते हैं और वो स्कारिंग नहीं जाती. उसका मेन रीजन, बेसिक रीजन एक ये है कि वो लैंगर लाइन्स के अकॉर्डिंग नहीं होता. अगर ऐसी लाइन्स बनी हुई है वहाँ पे फर्स्ट इमेज देख रहे हैं उसके अंदर जो इंसिजन है वो लैंगर लाइन्स के परपेंडिकुलर है, दैट मीन्स इट इज क्रिएटिंग अ गैपिंग होल बिटवीन लाइन. जो सेकेंड इमेज है उसमें जो इंसिजन है वो लैंगर लाइन्स के अकॉर्डिंग है, पैरेलल है. तो जाहिर सी बात है जो चीज साथ में है उसे हील होने में कम टाइम लगेगा विद रिस्पेक्ट टू द इंसिजन दैट इज मेड परपेंडिकुलर टू द लैंगर लाइन. और अगर लैंगर लाइन्स के अकॉर्डिंग नहीं करते हैं जो हम नॉर्मल चलते रहते हैं कि कोई इंसिजन कर दिया, अगर हमने वैसे करा तो उसके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, लेट्स हैव अ लुक एट इट. फर्स्ट वन इज द वेरी मोस्ट कॉमन वन, दैट इज द किलॉइड फॉर्मेशन. बहुत ज्यादा कॉमन है किलॉइड फॉर्मेशन का, और अगर किसी को किलॉइड की प्रॉब्लम पहले से जरा सा इंसिजन वहां पे किलॉइड फॉर्मेशन. दूसरा है रिस्क ऑफ पुअर कॉस्मेटिक हीलिंग, वही हीलिंग की प्रॉब्लम आ जाती है. अगर किसी ने फेस पे हिजामा कराया, फेस पे हिजामा कराया एंड दैट पर्सन नीड्स टू अटेंड सम ओकेजन और फेस्टिविटीज और एनीथिंग, वो अगर वहाँ पे लाइन्स पड़ी हुई हैं तो वो हील नहीं होगा जल्दी. लेकिन अगर हाँ, अगर लैंगर लाइन्स के अकॉर्डिंग है, उस प्रैक्टिशनर को पता है कि फेस की मार्जिन ऐसी हैं, वो लाइन्स हैं वैसी हैं, तो हो सकता है कि वो बिल्कुल 1-2 दिन के अंदर ही वो हील हो जाए. ये साइड इफेक्ट्स से सेकेंडरी इन्फेक्शन का रिस्क भी इसके साथ बढ़ जाता है, जो भी रिलैक्स अगर ये रहेगा. ये क्लॉइड फॉर्मेशन, कॉस्मेटिक हीलिंग, सेकेंडरी इन्फेक्शन या स्टेसिस चेंजेस में ऑब्स्क्योरिटी बायोप्सी, ये सारी चीजें जो है ये सारी साइड इफेक्ट है सिर्फ एक गलत इंसिजन की वजह से. हम और कहेंगे जो हमारे यहाँ पे लिखा हुआ है दैट शुड नॉट बी फॉलोड, मगर टाइम के साथ जो भी चीजें हैं, जो रिसर्चेज होते हैं, वो इसीलिए है कि हम और आगे डेवलप करें, उन चीजों को चेंज करें या इम्प्रूव करें. ये लैंगर लाइन्स की बात है. नाउ कमिंग टू द स्किन मार्क्स, स्किन पे जो मार्क्स जो ब्रूजिंग के निशान पड़ जाते हैं, एक तो इंस्पेक्शन से हमें पता चलता है कि हाँ कि क्या है, और इसका क्या है, ये रिसर्च के अकॉर्डिंग जितने भी स्किन मार्क्स हैं दे टेंड टू बी फ्रॉम ब्राउन रेड टू पर्पल इन कलर. ये इनका एक कैटेगोरिकल रिप्रेजेंटेशन है. इसके अंदर हेल्दी सर्कुलेशन, मॉडरेट स्टैग्नेशन, सीवियर स्टैग्नेशन, कंजेशन एंड टॉक्सिन, ये जो कलर है जो आपकी साइड में जो पिक्चर है उसमें ये सारे हैं. जहाँ जो आपको लाइट कलर दिख रहा है दैट इज हेल्दी सर्कुलेशन. अब आप ये देखिए जो पिक्चर है उसके डायमीटर जो है, कप का डायमीटर है, उसका भी आपको साइज दिख रहा है कि वो इतना चौड़ा कप यूज करा गया है. तो ये सोचिए कि वहां पे कितना ज्यादा प्रेशर लगाया होगा. ये स्किन मार्क्स जो कंजेशन है वो तो चल ही रहा है, उसके अलावा कप के रिंग मार्क्स भी आ रहे हैं. और जो सबसे ज्यादा ब्लैक वाला है दैट इज कंजेशन एंड टॉक्सिन, बहुत ज्यादा लीक हो रहा है, इतना ज्यादा प्रेशर. और लाइट मार्क है सबसे नीचे, लाइट मार्क नजर आ रहा है उसमें क्या है, हेल्दी सर्कुलेशन वहां पे है, लेकिन रिंग मार्क वहां पे भी बहुत ज्यादा है. रिमार्क से पता चल रहा है कि मोर देन नीडेड फोर्स प्रेशर वहां पे लगाया गया. तो ये सारे जो है स्किन मार्क जितने भी हैं, ये जो इसके साइड इफेक्ट्स हैं, ये सारी चीजें हैं, ये सब इसलिए है क्योंकि हमारे पास कोई स्टैंडर्ड नहीं है प्रेशर लगाने का. क्योंकि ठीक है वहां पे हमें कप लगाने हैं, हाइपरीमिया वहां पे क्रिएट करना है, सर्कुलेशन बढ़ाना है, लेकिन हमें उस लोकल टिश्यू को हार्म नहीं करना है. इस रिंग की वजह से कितने जितने भी मार्क्स हैं यहाँ पे,
रिम दिख रहा है कि इसमें इतना चौड़ा चौड़ा जो है वहां पे लगा रहता है, या 1 या 2 मीटर का तो रिम है वहां पे, तो ये प्रेशर इसके अंदर बहुत ज्यादा है। तो ये जितने भी कलर है इससे हमें इंस्पेक्शन से पता चलता है कि जो भी बंदा है या जो भी पेशेंट है उसका सर्कुलेशन कैसा है, हेल्दी सर्कुलेशन है, कंजेशन है, या बहुत ज्यादा टॉक्सिक है, या बिल्कुल एवरेज है। अब इसका मैकेनिज्म, इफ वी टॉक अबाउट दी स्पिन मार्क्स मैकेनिज्म, ये कैसे मार्क्स पड़ते हैं, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड दैट दीज मार्क्स डेवलप एज अ डायरेक्ट रिजल्ट ऑफ द सक्शन प्रेशर दैट लीड्स टू स्ट्रॉन्ग स्ट्रेस इंड्यूस्ड विद इन दी स्किन। जो सक्शन कप्स जो हम लगाते हैं और जब उसके अंदर प्रेशर, नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है, उसकी वजह से जो ब्लिसमेंट होती है, दैट लीड्स, जब वहाँ पे स्किन ब्लड फ्लो एरिथमा हाइपरीमिया वो है, वो मार्क्स होता है। अब इस पर जो रिसर्च हुई है, एक they have suggested that high stress in the skin layer is reckoned to be the cardinal cause of ecchymosis. इसका मतलब ये कि जितना ज्यादा स्ट्रेस है, जितना ज्यादा प्रेशर होगा, उतना ज्यादा उस लेवल पे, उस जगह पे ecchymosis होगा। ecchymosis that is the skin discoloration caused by extravasated blood accumulated in the tissue. Bleeding may get collected just inside the cup rim and in middle because of high negative pressure in these area, which leads to deeper skin marks with varying degree of color associated with it. जो कलर मैंने अभी कलर पैनल आपको दिखाया था वो यही था, जितना उस रिम में जो भी नेगेटिव प्रेशर होता है, एक्चुअली प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द नेगेटिव प्रेशर अप्लाई। जितना आप प्रेशर, नेगेटिव प्रेशर अप्लाई करेंगे उतना ज्यादा स्किन मार्क्स या उसकी डेप्थ वो बढ़ेगा। एडवर्स इफेक्ट्स का रीजन, अगर ये सारे जो हम प्रोसीजर कर रहे हैं या जो भी है, फिर वह प्रेशर लगाना है या इंसिजन करना है, उसके बावजूद भी हम बहुत सारी सारी चीजें, तब भी एडवर्स इफेक्ट्स आते हैं पेशेंट में, माइनर हो या मेजर हो, सारे इफेक्ट्स आते हैं। उसका रीजन क्या है? माइनर सर्जिकल प्रोसीजर से गुड प्रोवन रिकॉर्ड ऑफ एफिकेसी इन वेरियस डिजीज, ये तो हमने देखा है कि आई मीन वी नो दैट हिजामा इज अ माइनर सर्जिकल प्रोसीजर एंड इट हैज गुड प्रोवन रिकॉर्ड एंड एफिकेसी इन वेरियस डिजीज, द बेनिफिट्स दैट आई हैव ऑलरेडी मेंशन, बट द रिपोर्टेड एडवर्स इफेक्ट्स दे आर ऑफन एट्रिब्यूटेड when the procedure is done without using aseptic methods and by unqualified and untrained cupping therapists. Jo bhi hai, jo ye procedure perform kar rahe hain, if they are using aseptic methods, unka unhone gloves nahi pehne, khud sterile nahi hai, wo location sterile nahi hai, aapne jo location, jo anatomical location jahan pe aapko cupping perform karna hai, hijama perform karna hai, वो लोकेशन सेराइल है, जो ब्लेड या इंस्ट्रूमेंट, जो मेडिकल टूल्स आप यूज करने जा रहे हैं इस प्रोसीजर में, दे आर नॉट प्रॉपर स्टेरलाइज, तो क्या होगा, इसका इंफेक्शन तो होगा और साइड इफेक्ट भी रहेगा। तो मेन रीजन ये है कि जो भी हिजामा थेरेपिस्ट वी कैन से या हिजामेटोलॉजिस्ट, इट्स अ न्यू टर्म फॉर द पर्संस हु प्रैक्टिस हिजामा प्रोफेशनली, उन लोगों के लिए और जरूरी है दैट दे शुड बी ट्रेन्ड। उन्हें पता होना हमारे यहाँ पे क्या है कि लाइक अ लेमैन, एनीवन कैन परफॉर्म हिजामा, व्हाट वी हैव टू डू इज जस्ट यू हैव टू टेल देम दैट this is the patient, this is the location, these are the cups you have to put and make marks, incisions, and then you have to wait for 5 to 10 minutes and then you have to just dressing you have to do and then that's it. Agar itna hi hota to fir hum kyon pad rahe hote, ya itna hi procedure hota to hum hijama ki zarurat hi kya, koi bhi kar dega, hijama therapist ki zarurat kya hai yahan pe, wo isliye ki jitne bhi side effects humne agar kiya hai, do reason, aseptic method ki wajah se hota hai ya unqualified ya untrained therapist ki, वो इसलिए बिकॉज वी आर सेल्फ आर नॉट अवेयर अबाउट द एनाटॉमिकल लोकेशंस एंड क्यूटेनियस इनर्वेशंस, नर्व सप्लाई, आर्टरी सप्लाई, वी डू नॉट नो। अगर हमें ये चीजें नहीं पता है तो हम वो कैसे करेंगे, अगर डी कट लग गया उस वहां से कोई बहुत मेजर नर्व वेगस नर्व अगर गुजर रही है वहां से, उस पर कट लग गया क्या होगा, अगर कोई सी भी नर्व होगी पैरालिसिस हो जाएगा। इतना ज्यादा मतलब ये इतना ईजी टारगेट नहीं है, हिजामा इज not a easy procedure to perform, it has to be performed with pure accuracy, precision, बहुत एहतियात के साथ करना रहता है, लेकिन अभी के टाइम पे जो भी चीजें होती हैं कि बस उसे करना है, you have to know about the location, अगर आप as a doctor anatomy physiology हमें पता है, but we have to imply it also, उसका implication भी हमें हिजामा practice करते वक्त, हिजामा procedure करते वक्त हमें आना चाहिए, because unqualified practitioners they are not aware about the anatomical locations of the nerve supply, especially cutaneous innervations, माइनर एंड मेजर ब्लड वेसल्स, टेंडन्स, लिगामेंट्स एक्सेट्रा। ये प्लेक्सस का है, ये सारे के सारे हमारे प्लेक्सस है, सर्वाइकल, ब्रैकियल, इंटरकॉस्टल नंबर, ये सारे के प्लेक्सस हमें खुद ही याद नहीं होंगे, वी डू नॉट नो अबाउट इट्स डीप एंड डिटेल्ड स्टडी। सर्वाइकल प्लेक्सस है, अगर उसे हमने टच भी करा तो उससे हमारे क्या नुकसान आते हैं, वी डू नॉट नो, एंड वी आर सो नाइव एंड इग्नोरेंट दैट वी डू नॉट ट्राई टू नो। अगर हमें ये चीजें नहीं पता होंगी तो हम
कुछ भी प्रोटोकॉल जो भी हम बना रहे हैं, एसओपी जो डेवलप करना है, उसका मेजर जो भी ये रहेगा वो इस पे रहेगा कि आपको पहले नॉलेज तो हो इस चीज की, पता तो हो कि हाँ यहाँ से आपने जो कफ लगाए हैं इसके नीचे जो भी सर्कुलेशन है या जो भी इनर्वेशन है वो आपको पता होनी चाहिए. ये आर्टेरियल सप्लाई और क्यूटेनियस इनर्वेशन की एक पिक्टोग्राफिकल इमेज है. आर्टेरियल सप्लाई की और क्यूटेनियस इनर्वेशन की पिक्टोरियल इमेज है. ये सारे ब्रैकियो के पहले ऑक्सिलरी आर्टरी, ब्रैकियल, रेडियल, अल्नर, ये सारी चीजें मुझे भी कंप्लीटली, आई आल्सो डू नॉट नो देम कंप्लीटली. एंड क्यूटेनियस इनर्वेशन जहां से जितने भी जा रहे हैं, C7 थोरैसिक वाले हैं, मीडियल ब्रैकियल, इंटरकॉस्टल, मीडियल एंट्री ब्रैकियल, ये सारी जितनी भी चीजें हैं, डू वी रियली नो और क्या इन सब चीजों की जरूरत नहीं है प्रोसीजर परफॉर्म करते वक्त. ये सारी की सारी चीजें ये हमारे नॉलेज में होना चाहिए. और अगर नहीं भी है, इनफैक्ट अगर लैंगर लाइन्स भी, आई एम नॉट सेइंग दैट यू हैव टू लर्न अबाउट द लैंगर लाइन्स, आप वहाँ पे एक चार्ट लगा दें उस हिजामा जहाँ पे आप प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे हैं, एक लैंगर लाइन्स का चार्ट लगा दें. क्योंकि अभी अगर प्रैक्टिकली भी सी, किसी पे भी लैंगर लाइन्स बहुत ज्यादा स्पेसिफिकली या क्लियरली नहीं दिखती, बट दैट डजंट मीन दैट यू कैनॉट डू अकॉर्डिंग टू दैट. जो भी अगर हम कैनुला वगैरह लगाते हैं, अगर हमें कभी अगर नहीं मिलता हमें वे, तो इट डजंट मीन कि हम नहीं लगाते. वी गेस कि हाँ यहाँ से ब्रैकियल जा रही है, यहाँ से रेडियल जा रही है, वी हैव टू पुश एंड वी हैव टू इंसर्ट द नीडल. यही चीज इसके साथ भी है. लैंगो लाइन्स का आप वहाँ पे एक इमेज या फ्लेक्स वगैरह जो भी हो, जस्ट फॉर योर नॉलेज. नॉलेज डज नॉट मीन दैट यू हैव टू रेटिफाई इट या यू हैव टू लर्न इट बाय नाउ. यू जस्ट नीड टू नो कि हाँ ये सारी चीजें हैं, ताकि इसका इसकी ना जानने से जो नुकसान है वो पेशेंट को ना हो. तो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल डेवलप करना बहुत ज्यादा जरूरी है. एंड दीज इफेक्ट्स दैट वी आर टॉकिंग अबाउट, द एडवर्स इफेक्ट, दैट इज मेजरली ड्यू टू लैक ऑफ नॉलेज. बेसिक चीज यही है, क्योंकि नॉलेज ही नहीं है. जब नॉलेज नहीं है तो हम आगे बात ही नहीं कर सकते हैं इस चीज पे. ये वेसिक्यूलो बल्बस प्लेट है एंड दिस ऑन दिस पेशेंट, ये बाद में हुआ जब उसके करने के बाद, जमा करने के बाद, तो ये जिस पर्पज के लिए भी ये पेशेंट आया होगा, अगर वो प्रोसीजर वो या जो भी चीजें होंगी वो रिलीफ हुई या हील हुई या नहीं हुई, दैट इज डिफरेंट मैटर. एक नया प्रॉब्लम आ गया एंड दिस इज नॉट समथिंग वेरी यू नो इजी टू गो विद. वेसिक्यूलो बल्बस प्लेट इट्स वेरी इरिटेटिंग एंड इट डज यू नो साइकोलॉजिकली हार्म फॉर द पेशेंट. उसे लगेगा कि इस प्रोसीजर से तो फायदा नहीं, उल्टा नुकसान है. वो 10 लोगों को और जाके बताएगा कि ये प्रोसीजर है, इससे ये सारे नुकसान होते हैं. बुले फॉर्मेशन, ये सारे जो आप देख रहे हैं, ये इसमें इनके कप की साइज देखिए, इतना ज्यादा प्रेशर लगा है कि उसके बुले फॉर्मेशन के बाहर जो डायमीटर है दैट इज सो प्रोमिनेंट दैट वी कैन सी फ्रॉम हियर. और जो सेंटर, अब जो सर्कल के सेंटर में जो बने प्लग, जो हिजामा कप होता है उसमें जो सबसे सेंटर में जो चीज लगी होती है, जिसके अंदर हम लगाते हैं प्लग करने के लिए, पंप करने के लिए, वो तक वहां पे उसने इतना ज्यादा लगाया कि वो तक टच कर रहा है एंड दैट हैज क्रिएटेड दिस. अब यहाँ पे हाइपरीमिया कंजेशन है या टॉक्सिन है या हेल्दी सर्कुलेशन है. हेल्दी सर्कुलेशन पे आप कह ही नहीं सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो नॉर्मल ब्लड सेल्स होंगे, जो इंटैक्ट होंगे, वो इतने प्रेशर से वो भी टूट गए होंगे. तो बुले फॉर्मेशन एंड वेसिकुलर बल्बुलस प्लेक, दे आर वन ऑफ द एडवर्स इफेक्ट्स ऑफ माल प्रैक्टिस ऑफ हिजामा. And there are reported major effects also of hijama. First thing is stroke. ये cupping जब back पे और neck पे करी गई थी, उसके बाद इसका जो एक side effect रहता है कि अगर आपने C7 पे या neck या back पे अगर आपने cupping proper नहीं करी है, that might lead to stroke. Stroke क्यों? क्योंकि आपने वहाँ पे इतना ज़्यादा pressure लगाया कि वहाँ पे dilate होने के बाद vessels constrict हो रही है. अगर constriction होने लगेगा तो blood supply brain तक कितना कम हो जाएगा. That might lead to stroke. Second is factitious panculitis. ये after effect है. This is not not a major one, but it has been a reported effect of improper procedure performance. Third one is vasovagal shock. बहुत सारे patient आप लोगों ने खुद देखे होंगे कराने के बाद dizziness, lightheadedness, चक्कर आने लगे. कहीं पे जरूरी नहीं है कि आप नेट पे कराने के बाद ही procedure. कहीं पे भी बहुत ज्यादा, अगर बहुत ज्यादा weak patient है या He is having some sort of comorbidities. अगर वो सारी चीजें, तो वहीं पे लाइट हेडेडनेस होने लगती है और उन्हें क्या लगता है कि हमें क्या लगता है कि नहीं ये तो इसका इफेक्ट होता ही है. नहीं होता. हिजामा का साइड इफेक्ट नहीं होता वेसोवेगल शॉक या स्ट्रोक, जो हम माइनर चीजें लेकर चलते हैं कि हाँ इतना तो होता ही है. अगर प्रोटोकॉल प्रॉपर फॉलो किया जाए, हर चीज प्रॉपर क्वांटिफाइड एप्लीकेशन अगर हर चीज की हो, तो जो माइनर साइड इफेक्ट्स भी हो वो भी नहीं होंगे. बहुत सारे पेशेंट्स तो सिर्फ इसलिए नहीं आते क्योंकि उन्होंने ये देख लिया होगा कि अगर किसी एक के साथ बुरा हो गया तो व्हाट ही विल थिंक,
कि ये प्रोसीजर नुकसान फायदे से ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा है, सो वी वोंट बी गोइंग फॉर दिस प्रोसीजर. तो ये क्या है, डिमांड कम कर देगी हमारी. अभी जो बढ़ी हुई है या फिर जो भी चीजें वो इसलिए है क्योंकि प्रोटोकॉल्स फॉलो ना करने के बावजूद इसकी जो एफिकेसी है वो बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा ट्रेमेंडस है. एनीमिया की अगर बात करें तो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, एक रिसर्च में ये है कि हिजामा से हीमोग्लोबिन बढ़ता है. हीमोग्लोबिन का जो एक केमिकल रिसर्च है उसमें ये कि हीमोग्लोबिन बढ़ता है, बट आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया इसलिए क्योंकि जो आयरन का जो लोड होता है, जैसे कि अगर बहुत ज्यादा ऑलरेडी अगर डिफिशिएंट है आप उसका फॉलो बार बार करवा रहे हैं, आज उसने करवा लिया फिर इसको कराना था 15 दिन बाद, 10 दिन बाद, हर 2 दिन पे उसका हिजामा हो रहा है, ये ड्यूरेशन भी तो हमें देखना है. अगर फॉलो अप दूसरे दिन पे, तीसरे दिन पे या चौथे दिन पे अगर रेगुलर बेसिस पे, फर्स्ट एंड सेकेंड फॉलो अप इज नॉट गोइंग टू हार्म, लेकिन अगर कंटिन्यूस फॉलो अप रहेगा मंथ तक तो वो यही करेगा. इतनी जल्दी तो ब्लड बनता भी नहीं है हमारी बॉडी में जितना ज्यादा निकल रहा है, तो क्या करेगा, दैट विल लीड टू आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया. एंड इफ वी टॉक अबाउट द कार्डियक हाइपरट्रॉफी, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द रिपोर्टेड मेजर इफेक्ट, बट दिस वन इज द रिवर्सिबल. इसमें क्या है, सर्कुलेशन जैसी हाइपरट्रॉफी क्या है, इसमें जैसे आपकी सर्कुलेशन आप बहुत फॉलो अप करवा रहे हैं, बहुत सारे मतलब कितना सारा ब्लड आपका रेगुलर बेसिस पे, मंथली बेसिस पे या वीकली बेसिस पे अगर इतना ज्यादा निकल रहा है तो क्या करेगा, आपके हार्ट पे इफेक्ट करेगा, फिर आपके हार्ट को ज्यादा पंप करना पड़ेगा ये सर्कुलेशन मेंटेन करने के लिए, एंड दैट विल लीड टू कार्डियक हाइपरट्रॉफी. ऑल्दो दिस इज रिवर्सिबल बट स्टिल दिस इज वन ऑफ द रिपोर्टेड मेजर इफेक्ट. तो ये सारे जितने भी इफेक्ट्स हैं ये सारे कर्व करे जा सकते हैं, दीज कैन बी कर्व्ड एंड टेम्ड only if we have some certain basic guidelines as to how to perform hijama properly. क्योंकि अगर वैसे proper अगर करें तो कोई भी side effect नहीं है hijama का, if we practice properly. And the reported minor side effects that I have already told about and talked about is keloids, scarring, burns, bullae and diaphoresis. बहुत ज़्यादा hurting हो जाती है कभी-कभी लोगों को. And the detrimental effects that I already talked about, like factitious panniculitis, reversible cardiac hypertrophy, iron deficiency anemia, vasovagal shock, all of these things. अब ये जितनी भी चीजें हैं जो साइड इफेक्ट्स के बारे में हमने बात करी, ये जो रिसर्च हुई थी इस पे जब ये देखा गया कि ये इतने सारे मेजर एडवर्स साइड इफेक्ट्स हो रहे हैं तो इसके रीजंस क्या क्या रहे हैं, तो उस रिसर्च के अकॉर्डिंग जो रिपोर्टेड साइड इफेक्ट्स थे दे आर मेनली रिलेटेड टू मॉल प्रैक्टिस. व्हेन वी टॉक अबाउट दैट इज प्रोलॉन्ग सक्शन टाइम. In this research, when the time was exceeded for more than 10 minutes, these side effects, major or minor, they were observed or seen. Excessive suction pressure, more than minus 300 mmHg in DCT, that is dry cupping therapy. And deep scarification of more than 0.5 mm in length. Matlab ye ki time duration, bhai wali baat hai. Time duration 10 minutes se zyada rakha, minor ho ya major ho, side effects hue uske. Excessive pressure se internally jitna bhi harm ho raha hai, wo alag hai. फिजिकल हार्म भी हम उसे देख सकते हैं. तो 300 यहाँ से हमें पता चलता है कि अगर हम -300 mmHg ज्यादा प्रेशर रखेंगे तो दैट माइट बी हार्मफुल फॉर दैट पेशेंट, दैट माइट एंड माइट नॉट, बिकॉज ये वाला जो है इस रिसर्च स्पेसिफिक है. डीप स्कारिफिकेशन, ये कि अगर 0.5 mmHg, हमें भी पता है कि हम अभी जो स्किन में जो स्कारिफिकेशन या इंसिजन लगाते हैं वो कितने mm डीप होते हैं या कितने लेंथ के होते हैं, ये कितने कट्स होते हैं एक कप में, एक साइज का कप, इतने सारे अलग अलग लोकेशन पे हम अलग अलग कप्स यूज करते हैं. अगर 2 नंबर का कप है तो हमें पता है उसके अंदर हमें एक एवरेज, नॉट एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो कोई भी नहीं कर रहा, एवरेज पता है हमें कि कितने कट्स उसके अंदर होने चाहिए कि वहां का जो लोकल सीपीएस मटीरियल है वो प्रॉपरली इवैक्यूएट हो जाए, वहां के नॉर्मल ब्लड सेल्स को ना हार्म करते हैं. हमें नहीं पता क्यों, क्योंकि इस पर भी काम ही नहीं हुआ. तो मेरी स्टडी यही है कि इन जितने भी प्रेशर है हमें प्रेशर क्वांटिफाई करवाना है, ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, और ये नहीं है कि आई एम डेवलपिंग अ स्टैंडर्ड, आई एम गिविंग अ पैरामीटर फॉर देम सो दैट इन फ्यूचर दीज एसओपीज कैन बी डेवलप्ड. ये स्कारिफिकेशन, ये जो है ये इंसिजन है, अगर ये सही नहीं लगाया या प्रेशर सही नहीं लगाया या टाइम ड्यूरेशन फैक्टर, मतलब ये कि ये फिजिकल पैरामीटर्स जिनके बारे में मैं अपनी रिसर्च में बात कर रही हूँ, दे आर अटमोस्ट इम्पोर्टेंस एंड कोर कंपोनेंट ऑफ दिस हिजामा प्रोसीजर. इसे सही से फॉलो करना बहुत ज्यादा जरूरी है. स्किन मार्क्स के बारे में बात कर ली, लैंगल लाइंस के बारे में बात कर ली. नाउ कमिंग टू प्रेशर पार्ट, द मेन पार्ट ऑफ माय स्टडी. प्रेशर का क्या है, मतलब अब मैं कैसे करूंगी कि मुझे इतना प्रेशर रखना है. आई ऑल्सो हैव टू नीड अ स्टैंडर्ड या कोई रेफरेंस होना चाहिए इसके बेसिस में मैं ये रिसर्च करने जा रही हूँ. तो उसके बहुत सारे रिसर्चेस हो रखी है ऑलरेडी कपिंग थेरेपी पे. कपिंग थेरेपी में बहुत सारे रिसर्चेस हैं जहाँ पे उन लोगों ने क्वान्टिफाइड एप्लीकेशन दी है प्रेशर का, तो उन्हें पता है कि उन्होंने इतना नेगेटिव प्रेशर दिया है, इतने टाइम के लिए दिया है,
लोगों पे लिया है तो उसका क्या इफेक्ट रहा है. तो ये सारे जो ऑलरेडी हो चुके रिसर्च, ये रेफरेंसेस मेरे रिसर्च के पैरामीटर्स का बेस है. तो इन वन ऑफ द स्टडी इट हैज बीन रिजल्ट दैट वेरियस बायो रिस्पॉन्सेज आर इनफर्ड डिपेंडिंग ऑन द डिग्री ऑफ इंटेंसिटी ऑफ नेगेटिव प्रेशर ऑन कपल. इसके इसका मतलब ये कि जितना भी आप डिग्री ऑफ नेगेटिव प्रेशर, जितना आप नेगेटिव प्रेशर अप्लाई करेंगे उतना ही ज्यादा, उतना ही प्रोपोर्शनल उसका इफेक्ट होगा आपके स्किन पे, आपकी इलास्टिसिटी पे, आपके स्किन ब्लड फ्लो पे, उसके हाइपरीमिया या जो भी चीजें होंगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है. सो द मोर यू अप्लाई नेगेटिव प्रेशर द मोर एरिडमा द मोर स्किन ब्लड फ्लो यू गेट. एक और स्टडी है उसमें ये है कि इट वॉज रिपोर्टेड दैट वेन द प्रेशर इज बिलो 34 किलो पास्कल दैट इज -255 mmHg लीनियर चेंजेस कुड बी ऑब्जर्व इन द टिश्यू डिफॉर्मेशन एंड स्टिमुलेटेड एरिया. एक बेसिक लेवल पे भी देखा गया है कि अगर 34 है वहां पे भी स्किन के लीनियर चेंजेस ऑब्जर्व करे गए हैं. दैट मीन्स इतना अगर हम प्रेशर लगाए तो चेंजेस डिफॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाते हैं हमारी बॉडी में. हाउ बी स्टडीज हैव ऑल्सो रिपोर्टेड दैट इट इज मोर एप्रोप्रिएट टू यूज 70-80 किलो पास्कल दैट इज 525-600 mmHg नेगेटिव प्रेशर इन चाइनीज मेडिसिन. ये जो मैं रिसर्च बता रही हूँ ये कपिंग थेरेपी की है. चाइनीज मेडिसिन में जो रिसर्चेस वगैरह हुए हैं ये उस पे है. इसके अकॉर्डिंग हमें वैसे एक पैरामीटर है इसमें, इसमें क्या है एक बताया है कि 255 mmHg जो है लीनियर चेंजेस हो जाते हैं. एक स्टडी के अकॉर्डिंग ये है कि 525-600 mmHg मतलब ये फीजिबल है. तो ये एक, और दूसरा ये कि नेगेटिव प्रेशर जितना ज्यादा होगा बायो रिस्पॉन्सेज या फिर स्किन डिफॉर्मिटीज हमारे बॉडी में स्टार्ट हो जाते हैं. एक और स्टडी है प्रेशर रिलेटेड that was done in China, Lian and Itzkoli. He showed that skin blood flow, that is, that skin blood flow increased after cupping therapy and negative pressure. Skin blood flow, जो वहाँ का blood flow होता है, जो भी from arteries, arterioles, veins, venules, capillaries, ये सारी इन सब की जो भी blood flow होता है या heat loss जो होता है हमारी body से skin के through, वो कितना है? 225 mmHg -300 mmHg -375 mmHg. इस प्रेशर पे इन लोगों ने काम करा हुआ है और ड्यूरेशन रखा था 5 मिनट के लिए. तो इस पे जब उन्होंने काम करा तो स्किन ब्लड फ्लो आया कि ट्रेमेंडसली इंक्रीज कर रहा था. लेकिन इस स्टडी में ये भी था कि जब 10 मिनट रख दिया उस सबको तो उसके बाद जो पीक फ्लो था कि एक बार स्किन ब्लड फ्लो हुआ उसके बाद वो स्टैग्नेंट हो गया. 10 मिनट रखने के बाद भी जितना था उतना ही रहा, वो इंक्रीज नहीं हुआ. दैट मीन्स कि ज्यादा टाइम तक रखने से स्किन ब्लड फ्लो वहां पे इंक्रीज कंटिन्यूसली नहीं होगा. एक लेवल है, एक पैरामीटर है, उसके बाद वहां पे जितना एरिया होगा जितना आपके वेट कर सकता है उतना ही करेगा. वहां पे आप चाहे 10 मिनट का प्रेशर रखें या 15 मिनट का प्रेशर रखें. एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ नेगेटिव प्रेशर शुड नॉट एक्सीड 375 mmHg व्हिच मे बी हार्मफुल टू द टिश्यू. इसके स्टडी के अकॉर्डिंग ही इंप्लाइड दैट प्रेशर एक्सीडिंग -375 दे माइट बी हार्मफुल टू द टिश्यू. लाइक फॉर एग्जाम्पल इफ द प्रेशर इज 450 mmHg, इस स्टडी के अकॉर्डिंग था 520-6 mmHg जो है वो एक नॉर्मल है. लेकिन इस स्टडी के अकॉर्डिंग ये है कि 450 जो है बहुत ज्यादा हार्मफुल हो सकता है. वहाँ के जो सॉफ्ट टिश्यू है उसको डैमेज कर देगा, डिरेंज हो जाएगा जो कपिंग एरिया के अंदर है. तो दैट मीन्स कि ये बहुत ज्यादा है, 375 नॉर्मल है. अगर ये है कि बेसिक अगर हमें रखना है तो ये है कि 225 से अबव होना चाहिए तो स्किन ब्लड फ्लो इंक्रीज होगा कपिंग थेरेपी में. उससे नीचे रहेगा तो कोई इफेक्ट नहीं होगा. तो अगर इफेक्ट नहीं होगा तो कप लगाने का फायदा नहीं है, उस प्रोसीजर का ही फायदा नहीं. लाइक 150 mmHg पे रिपोर्टेड है कि इट इज अ वेरी स्मॉल प्रेशर अमाउंट एंड इट विल नॉट बी बेनिफिट टू द ट्रीटेड एरिया. दैट मींस हमें अभी पता है कि 150 पे हमें प्रेशर लेना नहीं है क्योंकि उससे फायदा नहीं है. 450 बहुत ज्यादा हो जाएगा क्योंकि बहुत ज्यादा हार्मफुल. सो वी आर गेटिंग एन एवरेज रेंज. इसके बीच वाला जो रेंज है दैट माइट बी फ्रूटफुल फॉर आर हिजामा थेरेपी. और ड्यूरेशन की अगर बात करें तो इस वाले रिसर्च के अकॉर्डिंग जब ड्यूरेशन 10 मिनट से ज्यादा का किया गया था तो वहाँ ब्लिस्टर फॉर्मेशन हो गए थे. तो ही हैज एडवाइज्ड कि 10 मिनट से मतलब ना ही करें तो बेटर है. दैट डिपेंड्स ऑन दी पर्सन आल्सो एंड पेशेंट टू पेशेंट, बट स्टिल ही सिग्निफाइड दैट कि 10 मिनट से ज्यादा नहीं करना है ब्लिस्टर. मतलब ये है कि, और दूसरा ये कि 10 मिनट में ब्लड फ्लो भी उतना ज्यादा नहीं बढ़ता है. 5 मिनट में जितना बढ़ेगा वो 100% है अगर बढ़ रहा है, 10 मिनट में क्या होगा वो 50% ही रह जाएगा या उतना ही रहेगा, वो बढ़ेगा नहीं. जब उसमें कोई इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है, सर्कुलेशन नहीं कर रहा है, कुछ सीपीएस एक्स्ट्रा बाहर नहीं आ रहा, तो एक्स्ट्रा टाइम देकर रखना भी कोई फायदा नहीं. दैट मींस कि 5 मिनट्स जो है वो एक आइडियल रेंज वी कैन टॉक, मतलब रिसर्च रिलेटेड वी कैन टॉक कि हाँ 5 मिनट इज सफिशिएंट फॉर दिस परफॉर्म दिस प्रोसीजर टू बी परफॉर्म. इसी बेसिस पे जो मेरी स्टडी है, जो मैंने जो पैरामीटर्स लिए हैं कि प्रेशर मुझे कितना लेना है अपनी स्टडी में, वो अभी जितनी भी स्टडीज मैंने बताई उनके रेफरेंस में है. 4 पैरामीटर्स
the basic the sabse niche wala jo hibiscus low 225 mm 300 375 and 400 ये प्रेशर्स हैं जो मेरी रिसर्च में हम यूज करेंगे पेशेंट पे इतने प्रेशर पे काम करके कि देखने के लिए एक एवरेज है हमारे पास दो एवरेज लेवल का है एक बेस एक बहुत ज्यादा हाई है और एक बहुत ज्यादा लो है 150 इसलिए नहीं क्योंकि बिकॉज वी हैव रिपोर्टेड रिसर्च तो उतने पे फायदा नहीं हुआ ड्यूरेशन फॉर माय स्टडी विल बी 5 मिनट्स 5 मिनट इसलिए क्योंकि जितने भी रिसर्चेस अभी देखी है उसके अकॉर्डिंग यही है कि 5 मिनट इज फीजिबल और ठीक भी है क्योंकि ये पहला अपने तरीके का ये पहला रिसर्च है तो अभी से हम कुछ ऐसा बहुत ज्यादा एग्जैजरेट नहीं करेंगे कुछ इतना नहीं लेंगे जिसका खुद कभी नहीं पता क्योंकि इनिशियल स्टडी है आई जो अभी सोच के चल रहे दैट माइट डिफर व्हेन आई विल बी डू रियली डूइंग दैट रिसर्च तो ये पैरामीटर्स है मेरे प्रेशर और टाइम ड्यूरेशन का नाउ कमिंग टू द एम ऑफ माय प्रोसीजर माय रिसर्च वही टू इंश्योर सेफ एप्लीकेशन एंड टू इवेल्युएट एंड प्रपोज द फ्यूचर डेवलपमेंट ऑफ स्टैंडर्ड ऑपरेटिव प्रोसीजर्स प्रोटोकॉल्स फॉर हिजामा विद रिस्पेक्ट टू प्रेशर इफेक्ट ड्यूरेशन एंड स्किन चेंज मतलब ये कि सेफ एप्लीकेशन के लिए और फ्यूचर में जो एसओपीज कभी अगर हिजामा की डेवलप करें तो उसके लिए वी विल हैव अ रिसर्च एक बेसिक पैरामीटर के लिए होगा हमारे पास ईएसपी और दिस रिसर्च इज देयर इन रिलेशन टू प्रेशर इफेक्ट ड्यूरेशन एंड स्किन चेंजेस ऑब्जेक्टिव फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑब्जेक्टिव ऑफ एवरी प्रोसीजर एंड थेरेपी इज दैट टू एंश्योर पेशेंट सेफ्टी हमारा पहला एम या ऑब्जेक्टिव जो भी रहता है जो भी ट्रीटमेंट हो प्रोटोकॉल थेरेपीज प्रोसीजर ये रहता है कि पेशेंट को फायदा हो और सेफ्टी रहे उसकी दूसरा ऑब्जेक्टिव है टू काउंटर माल प्रैक्टिस इन हिजामा ये जो माल प्रैक्टिशनर्स हैं जो एनी वन कैन डू हिजामा दिस शुड बी अवॉइडेड और एटलीस्ट डन समथिंग शुड बी डन सो दिस कैन बी काउंटर सो दीज प्रोसीजर्स कैन बी परफॉर्म विद ग्रेट एक्यूरेसी एंड प्रिसिजन एंड टू प्रपोज करेक्ट यूज ऑफ हिजामा एंड सपोर्ट द फ्यूचर डेवलपमेंट इफ इन फ्यूचर सर्टेन एसओपीज आर गोइंग टू बी डेवलप फॉर हिजामा देन this research can be used as a base for that standardization of the protocols for hijama practice. My place of study will be NRMU lab that is Department of TSC and IBT department, government will be college and hospital. All the patients who are coming in TSC department for hijama therapy or in IBT department, they will be the participants or patient or volunteers. Study design is the interventional trial. Interventional इसलिए because we are intervening, we are procuring or intervening with the procedure. हम patient पे procedure कर रहे हैं और ये non-randomized नहीं है. It's a non-randomized trial. Because हमारे पास categories हैं कि हमें किसको रखना है, किसको नहीं रखना है. Reason भी क्योंकि अगर जब भी कोई standard protocols किसी भी चीज के लिए बनाते हैं तो वो एक healthy patient के according होता है. अगर आप वो प्रोटोकॉल जो भी आप तैयार कर रहे हैं उसके अंदर अगर कोई वीक पेशेंट है या उसे ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम है तो जो है आपके डिरेंज हो जाएगा मतलब दैट वोंट बी स्टैंडर्ड आप से स्टैंडर्ड नहीं कह सकते प्लेस ऑफ ड्यूरेशन ऑफ स्टडी 18 मंथ्स एंड नंबर ऑफ विजिट्स रिक्वायर्ड इज 2 सेकेंड विजिट जो है वो फिफ्थ डे पर होगी पोस्ट फर्स्ट विजिट फिफ्थ डे इसलिए क्योंकि अगर एक हफ्ते अगर हम बोले तो जो इंडियन स्किन टोन है उसके अकॉर्डिंग ये है कि बहुत सारे पेशेंट पे सातवें दिन तक स्किन मार्क्स बिल्कुल खत्म हो जाते हैं तो मेरे पास इवैल्यूएशन के लिए कि फर्स्ट डे जब आया तो स्किन का इंस्पेक्शन में स्किन मार्क क्या था और सेकंड में क्या था वो पता नहीं चलेगा बहुत ज्यादा और दूसरा दूसरे या तीसरे दिन पे कोई भी पेशेंट फॉलोअप के लिए आता नहीं है और हिजामा में बुलाने की वैसे जरूरत भी नहीं है तो आइडियली एवरेज आया टेक इन 5 डेज की सेकेंड विजिट जो होगी वो फिफ्थ डे पे होगी जहाँ पे हम उनके स्किन चेंजेस चेक करेंगे सैम्पल साइज 200 है पेशेंट का हमारे यहाँ इतने ज्यादा पेशेंट्स आते हैं आईबीटी और टीएसटी में कि 200 इज आई थिंक मेयर नंबर जो 200 पेशेंट्स ले रखे हैं उनको भी फिर हमने ग्रुप्स में डिवाइड करा है 5 ग्रुप में हर एक ग्रुप में 40 पेशेंट होंगे और ये जो ग्रुप में जो हमने कैटेगराइज करा है ये एनाटॉमिकल लोकेशन के हिसाब से है बहुत सारे लोकेशन है जहाँ पे हम हिजामा प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं लेकिन अभी जो हम इस रिसर्च में है हमने सिर्फ 5 लिया है क्योंकि बेसिक स्टडी है बहुत पहली है मतलब बहुत और वो वाले ये सारे वो वाले लोकेशन है जो बहुत ज्यादा कॉमन है और यहाँ पे इसी के पेशेंट बहुत ज्यादा आते भी हैं और इसके इसके फर्स्ट वन इज वर्टिब्रल प्रोमिनेंस दैट इज C7 यहाँ पे टीएससी डिपार्टमेंट या आईबीटी में बहुत ज्यादा जो पेशेंट आते हैं उसमें से बहुत सारे जो है वो वर्टिब्रा प्रोमिनेंस के लिए आते हैं क्यों इसका क्या है इसकी इसका इफेक्ट क्या रहता है अगर C7 से जो हम हिजामा करते हैं तो इट हैज अ बेसिक रेंज ऑफ क्योरिंग डिजीजेस जैसे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस ब्लड प्रेशर में काम करेगा माइग्रेन हेडेक
फ्रोजन शोल्डर, ये सारे के सारे जो है अगर सी 7-3 कपलिंग प्रॉपर की जाए तो दिस प्रोसीजर कैन ट्रीट सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, बीपी, माइग्रेन, हेडेक, फ्रोजन शोल्डर। अगर हम लंबर रीजन की बात करें, बायलेटरल फ्लैंक्स की या लंबोसैक्रल रीजन की, तो उसमें जो इसका रहेगा तो एक तो ये कि नॉन स्पेसिफिक जो बैक पेन होता है उसके लिए बहुत फायदा करेगा, डिस्क प्रोलैप्स के लिए बहुत फायदा रहेगा, लंबर स्टेनोसिस, लंबोसैक्रल स्टेनोसिस, लॉर्डोसिस, स्कोलियोसिस, जो भी वर्टिब्रा का जो ओरिएंटेशन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है, या लोकल मस्कुलर पेन भी इंपैक्ट वी कैन से, ये सारी चीजें भी इससे ट्रीट हो जाती हैं। अगर हम काफ मसल की बात करें, इससे क्या, इसका क्या फायदा है काफ मसल से? एक तो पहला तो लोकल इसका ये है कि लोकल पेन जो वहाँ काफ मसल में रहता है वहाँ उसके लिए फायदा करेगा। दूसरा, जो भी फटीग वाला केस होता है, जितने भी लोगों में थक गए हैं, नहीं चल रहे हैं, ये सारे फटीग वाले केसेस के लिए काफ मसल पे हिजामा बहुत ज्यादा इफेक्टिव होता है। और गायनेकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में, स्पेशली जो मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स होते हैं, उसके लिए भी काफ मसल पे हिजामा करना इज वेरी इफेक्टिव। अगर हम स्कल की बात करें तो स्कल पे हिजामा करना इज बेनिफिशियल फॉर सो मेनी रेंजेस लाइक हेयर फॉल, माइग्रेन, हेडेक, एनी फंगल इन्फेक्शन, हेपेटाइटिस और एलोपेशिया एरियाटा, अल्जाइमर्स डिजीज, इंसोम्निया, पैरालिसिस, पोस्ट पैरालिसिस, मतलब प्री ट्रीटमेंट, पोस्ट ट्रीटमेंट एंड ड्यूरिंग ट्रीटमेंट हिजामा कैन बी यूज इन एवरी ऑफ द ट्रीटमेंट, लाइक पोस्ट प्री और ड्यूरिंग जो भी आपको करना है, हिजामा इज बेनिफिशियल, थेरेप्यूटिक भी है, क्यूरेटिव भी है, प्रिवेंटिव भी है। Now coming to method of collection of data, my methodology for methodology for this research work, first one is thorough history taking. ये हमें proper करनी है, not regardless कि ये इस काम के लिए है, हिजामा procedures के लिए, जो भी patient आता है, जो भी हम diagnosis बनाते हैं, treatment method, जो पहला step, basic और important step जो है, that is thorough history taking. आपको पूरी proper inspection से लेकर ऑस्पिटेशन तक जितनी भी सारी प्रोसीजर्स होते हैं वो आपको प्रॉपर परफॉर्म करना है, मतलब देखना है उसकी, अगर कोई क्रॉनिक इलनेस का केस अगर रहा है और हम हिजामा से रिलेटेड बात कर रहे हैं तो तीन चीजों पे आपको ज्यादा, उसका स्किन, मसल्स, बोन स्ट्रक्चर, कर्वेचर्स, ओरिएंटेशन, ये सारी चीजें जो है वो हिजामा रिलेटेड आपको इस पर ज्यादा फोकस करना है। बाकी अगर कोई क्रॉनिक इलनेस है या फिर अगर स्किन इन्फेक्शन है या फैमिली में ही कोई प्रॉब्लम या कोई मेडिकल हिस्ट्री है तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, इसलिए कि अगर ये आपके ट्रीटमेंट में हेल्प करेगा। वाइटल्स इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, जो भी है, नॉट रिगार्डिंग, अगेन आई एम सेइंग दिस वाइटल्स एंड थरो हिस्ट्री टेकिंग इज नॉट स्पेसिफिक टू हिजामा ट्रीटमेंट प्रोसीजर, दिस शुड बी फॉलोड फॉर एवरी पेशेंट दैट वी आर सीइंग इन ओपीडी ऑन जनरल बेसिस। वाइटल्स में सारे रेस्पिरेटरी पल्स रेट, ब्लड प्रेशर, ये सारी चीजें, टेम्परेचर, ये सारी चीजें लेना बहुत जरूरी है। फिजिकल एंड लोकल एग्जामिनेशन इन रिलेशन टू हिजामा विल बी टॉक अबाउट, दैट इज मेनली स्किन रिलेशन, क्यूटेनियस इनर्वेशन और आर्टरीज वगैरह इन्वॉल्वमेंट, यू शुड नो अबाउट इट्स ओरिएंटेशन, लाइक नर्वस, सीएनएस, मस्कुलोस्केलेटल, सीएनएस एंड स्किन, लोकल एंड बॉडी मास इंडेक्स। बॉडी मास इंडेक्स हाउ इट इज रिलेटेड टू हिजामा, अगर कोई बहुत ज्यादा ओबीस पेशेंट है और उसका बीएमआई बहुत ज्यादा है, हिजामा ट्रीटमेंट विल नॉट बी इफेक्टिव ऑन दैट पेशेंट, बिकॉज पहले जो है फैट की लेयर आएगी, जो भी सीपीएस है, कॉजेटिव पैथोलॉजिकल सब्सटेंसेस जो भी नीचे हैं, वो ऊपर आते आते वहीं पे पूरा प्रॉपर इवैक्यूएट भी नहीं होंगे, ऑल्दो उल्टा वहां पे स्टैग्नेशन हो जाएगा। या बहुत ज्यादा कोई थिन या लीन पेशेंट है उस पर अगर आप करेंगे तो उसका इफेक्ट दूसरा आएगा। तो जो हम रिसर्च करेंगे जब भी प्रोसीजर होगा पेशेंट पे, उसके बाद जो हमारा रिजल्ट आएगा उसका और हमारे बीएमआई का क्या रिलेशन है, उससे बहुत मतलब एक एक्यूरेट रिलेशन भी रहेगा और हमारे पास एक रहेगा डेटा कि हाँ अगर बीएमआई से इसका रिलेशन है कि हिजामा का जो प्रोसीजर है उसका आउटकम पॉजिटिव है, नेगेटिव है, न्यूट्रल है, वो क्या मतलब कैसे है। तो दिस इज माई मेथोलॉजी, हिस्ट्री टेकिंग, वाइटल्स, फिजिकल एग्जामिनेशन, बॉडी मास इंडेक्स। इंस्ट्रूमेंट रिक्वायर्ड फॉर दिस ट्रीटमेंट, दिस रिसर्च वर्क, इलेक्ट्रिकल कपिंग डिवाइस, प्रेशर इंडिकेटर। प्रेशर देखने हैं तो हम जाहिर सी बात है वी नीड अ इलेक्ट्रिक कपिंग डिवाइस। इसके अंदर जो ये बार दिख रहा है दैट रिप्रेजेंट्स द प्रेशर मार्क, इससे कनेक्टेड है ट्यूब और उस ट्यूब से कनेक्टेड है कप। तो अगर हम कप पे लगाएंगे और यहाँ से ऑन करेंगे तो जितने प्रेशर से हमने अपना करा हुआ है उसको हमें मॉनिटर करना है या उसे हमें खुद सेट करना है, तो इससे हमें एग्जैक्ट पता चलेगा कि जो हमने कप लगाया है वो कितने प्रेशर पे लगाया है। दूसरा, डिजिटल मैनोमीटर विल take care about the temperature and humidity of that room wherever this procedure is being performed. इसलिए क्योंकि room temperature बहुत ज़्यादा important है, उसका temperature का direct effect पड़ता है skin blood flow। तो
अगर वो भी हमें मॉनिटर करना है कि वो भी सेम रहे डेली बेसिस उतना ही, ताकि वेरिएशन कम हो हमारे उसके अंदर जो भी हमारा रिजल्ट आए. यूवी स्टरलाइजेशन चेंबर, वी आर टॉकिंग अबाउट माल प्रैक्टिसेस, एसेप्टिक कंडीशन, सो वी नीड टू फॉलो इट आवर सेल्फ फॉर दिस. इसीलिए यूवी स्टरलाइजेशन चेंबर जितने भी वहाँ पे कप्स होंगे स्टरलाइजेशन को, सारे के सारे प्रॉपर स्टरलाइज होने के बाद ही हम पेशेंट भी यूज करेंगे. पोर्टेबल डर्मा स्कूप इज फॉर स्किन एवेल्युएशन, ये एक मशीन है जिससे स्किन में जो भी चेंजेस आते हैं दैट कैन बी कैप्चर्ड वर्चुअली. मैनुअल कपिंग डिवाइस, वी नीड दिस बिकॉज हाउ वी आर गोइंग टू रिलेट द प्रेशर दैट हैज बीन प्रोक्योर्ड बाय द मशीन एंड द मैनुअल कप. इसलिए क्योंकि हर जगह मशीन नहीं है हमें, एंड वैसे हमें जनरली पता होना चाहिए कि अगर हम एक कप लगा दें तो दो पंप अगर हमने लगाए तो दो पंप पे एक एवरेज कितना प्रेशर आए. अगर हमें वो पता है तो हम उसके अकॉर्डिंग अगर एक एक पंप पे अगर -100 आ रहा है तो वी कैन गो फॉर थ्री पंप्स लाइक 300 mmHg प्रेशर. तो हम एक वैल्यू ले सकते हैं और रिलेट करने के लिए. इसलिए मैनुअल, हमें मैनुअल टूल्स भी बहुत जरूरी है. एंड डिजिटल हाइड्रोमीटर इज फॉर द प्रेशर मेजरमेंट ऑफ द मैनुअल कपिंग डिवाइस. Now investigations and blood tests prior to hijama very necessary before performing any procedure. If we talk about hemoglobin, hemoglobin अगर बहुत ज़्यादा कम है हम हिजामा नहीं परफॉर्म कर सकते हैं, वो उल्टा नुकसान कर देगा. दूसरा प्लेटलेट काउंट, अगर प्लेटलेट काउंट बहुत ज़्यादा कम निकला उस पेशेंट का, वो ऑटोमेटिकली हमारे स्टडी से एक्सक्लूड हो जाएगा. क्योंकि प्लेटलेट कम होने का मतलब ये है कि उसकी ब्लीडिंग नहीं रुकेगी, एक इंसिजन ब्लीडिंग नहीं रुकेगी तो वहाँ पर भी नुकसान है. सो प्लेटलेट काउंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ब्लीडिंग टाइम, क्लॉटिंग टाइम एंड रैंडम ब्लड शुगर. रैंडम ब्लड शुगर इज जस्ट टू नो अबाउट द एम डिसऑर्डर्स इफ ही हैज एनी ऑन. और वायरल मार्कर्स जो है क्रॉस इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए, जितने भी वायरल मार्कर्स हैं वो सारे टेस्ट हमें करवाने हैं. एमरजेंसी के ट्रवाइड, जब हम ये प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे तो इट्स अ वेरी माइनर सर्जिकल प्रोसीजर, बट वी हैव सीन कि इसके एडवर्स इफेक्ट्स भी होते हैं और बहुत मतलब बहुत मेजर एडवर्स इफेक्ट्स होते हैं. इसको काउंटर करने के लिए एक इमरजेंसी किट भी रहेगी हर पेशेंट के पास पहले से. उसमें कुछ ड्रग्स हैं जो इमरजेंसी में हम यूज कर सकते हैं. फेनालिन, हाइड्रोकॉर्टिसोन, मेफकॉलिन दैट इज फॉर ब्लड, एंड एड्रेनालिन. कोई अगर वैसे मेजर साइड इफेक्ट या कोई वेसोडाइलेटर शॉक या कुछ है, या अगर ब्लीडिंग बहुत ज्यादा होगी नहीं रुक रही, अगर कोई हमने ब्लड इन्वेस्टिगेशन कराया है वहां पे अगर कुछ एरर आ गया और हमें नहीं पता चला ब्लीडिंग नहीं रुकती, वी कैन यूज टेनेक्सामिक एसिड दैट इज 500 mg. Now coming to the inclusion criteria, as according to canon of medicine, it is mentioned there that the age group should be 10 to 60 years. So ये हमारा inclusion criteria है. Either gender का लेंगे and patient who agree to sign the consent form and follow the protocol. Obviously they have to follow the protocol and they have to sign the consent. Without that they can't be included in the inclusion criteria. Patient who are willing to go through blood test prior to hijama sessions. बहुत सारे ऐसे patient होंगे जो hijama करवाना चाहते हैं बट दे वोंट बी विलिंग टू गो फॉर टेस्ट. तो ऐसे पेशेंट को भी हमें नहीं लेना, बिकॉज विदाउट टेस्ट यू कैन नॉट अलाउ एनी पेशेंट टू गो फॉर दिस प्रोसीजर. एंड पेशेंट्स हु लैब रिपोर्ट्स आर नॉन, पेशेंट्स फ्री फ्रॉम एनी मेजर कोमॉर्बिडिटीज, दैट मींस वी आर डूइंग दिस रिसर्च ऑन हेल्दी पेशेंट, ही शुड बी फ्री फ्रॉम एनी मेजर कोमॉर्बिडिटीज. एंड पेशेंट्स हु आर क्वालिफाइंग ऑल द अबव क्राइटेरियाज, दे आर इन द इंक्लूजन क्राइटेरिया. Now coming to the exclusion criteria, age group less than 10 and 60 years. If the patient is emaciated, malnourished, बहुत ज़्यादा कमजोर है, उसे भी नहीं लेना है patient को. Means normal लेना है, healthy patient को लेना है जिसमें कोई भी, क्योंकि अगर pregnant है lactating woman, they are normal, they are healthy, लेकिन उनके जो hematological या hormones levels होते हैं वो भी deranged होते हैं, तो उसकी वजह से हमारी study में effect ना पड़े, so that is why we are excluding the pregnant ladies and women. lactating women. Deranged hemoglobin, platelet, deranged values of the investigation. अगर किसी का आया है, he will automatically be excluded from this. And patient suffering from severe allergies or anaphylactic shock. ये हमें कैसे पता चलेगा कि उसे anaphylactic shock है या उसको allergies हैं? Thorough hospitalization. Thorough hospitalization वो भी, तो वहीं से हमें पता चलेगा कि he has some history of anaphylactic, क्योंकि ये आपको अचानक से नहीं पता चलेगा. ये तभी पता चलेगा आपको जब आपने उसकी history properly होगी. If you fail to take a proper history, you won't be able to diagnose that he might go in anaphylactic. Other exclusion criteria: patient with systemic disease or chronic illness like diabetes, bleeding disorders, vitamin K deficiency, or bleeding disorders, bleeding disorders. We can say majorly chronic kidney disease, artery disease, or multisystemic failure, and patients suffering from autoimmune disease like SLE and hemophilia. They will also be excluded.
and patients on various therapies. If any patient is on any medication, like anticonvulsant or corticosteroid therapy, anticoagulant therapy, they were also being excluded. And patients suffering from other concomitant skin diseases, as we are taking skin marks and skin condition as a parameter, we have to exclude any abnormal skin conditions, which includes eczema, psoriasis, keloid, vitiligo, and leprosy. Now coming to the withdrawal criteria. इसमें ये जो patients आ जाएंगे, they might have come for the first visit. उसके बाद क्या? Because ये जितने भी सारी चीजें हैं, protocol follow करना, patient का cooperation चाहिए, start से लेकर end तक. So if the patient is not cooperating, he will be withdrawn from this research. And if he fails to show up, he will automatically be excluded or withdrawn from the research. And if we see any adverse effect during and post edema, we have taken all the precautions, we have the emergency kit, we have proper setup, and still, if we see some kind of adverse effects post edema or during edema, that also will be excluded or we can count it in internal time. Now coming to the procedure, before the procedure even we begin, we need to have a pre-setup. Pre-setup is a hijama lab. Hijama lab that will be set up in the TST department's lab. That will be called as the hijama lab. And there the room temperature and humidity level will be maintained at approximately 24 degrees Celsius. This is just an average, 24 degrees Celsius, or as per the feasibility of the patient or the requirement that we have. And it will be monitored every day. Because we have talked the skin temperature ka effect skin blood flow pe padta hai. That means the temperature needs to be constant. Agar wo variable ho jayega to hamara result jo hai wo ek proper nahi aayega, precise nahi aayega. So you know, to just exclude or whatever you can say, exclude the criteria to minimize the error, we can say, to minimize any error during the research, we are keeping as much parameters constant. Subjects will be required to accustom themselves to the room temperature for 15 minutes before the procedure starts. If we hear the patient to us room mein 15 minutes pehle lakar bitha diya jayega, so that his body accommodates and accustoms to the temperature, that is a body relax ho jayegi, fully proper rahegi. So isse kya hai, hamare research jo usko therapy jo pressure lagayenge, uspe wahi wali baat hai ki jitne bhi parameters hain errors hain wo minimize ho jayenge. Prior to performing hijama, routine sterilization of the anatomical site. ये बहुत जरूरी है anatomical site का sterilization, का sterilization instrument का मतलब proper sterilization के साथ ही कोई काम जाएगा. Now coming to the procedure, suction cups will be applied जो normal procedure करते हैं with appropriate measured pressure by manometer and the pressure will be noted. हमने जितना pressure apply किया वो हम note करेंगे. अब जो पहला सेक्शन था जो हमने पहला जो हमें ये पढ़ा था कि ट्रिपल एक्शन S1 देन स्कारिफिकेशन एंड सेक्शन जो पहला सेक्शन है दैट इज जस्ट अ प्रेशर डिपेंडेंट फिल्ट्रेशन ऑफ फेनेस्ट्रेटेड स्किन कैपिलरीज बेनीथ स्किन बैरियर. इसके बाद द कप विल बी लेफ्ट इन प्लेस फॉर 5 मिनट्स एंड आफ्टर दिस द सेक्शन कप विल बी रिमूव्ड एंड स्किन चेंजेस विल बी नोटेड. एक बार कप लगाया, पांच प्रेशर क्वांटिफाइड प्रेशर देख के 5 मिनट रखा, उस कप को निकाला. फर्स्ट सेक्शन के बाद जब कप निकालेंगे दो स्किन चेंजेस आएंगे, वो हमारा पहला पैरामीटर होगा स्किन चेंज को देखने का जो हम डर्मास्कोप से देखेंगे. उसके बाद स्किन स्कारिफिकेशन ऑफ इंसिजंस बनाएंगे अकॉर्डिंग टू द लैंगर लाइन वेर इट पॉसिबल. दैट विल बी डन फॉलोड बाय सेकंड सेक्शन. तो सेकंड सेक्शन है फर्स्ट से इस तरीके से डिफरेंशिएट है कि पहला वाला सेक्शन है दैट ओनली क्रिएट्स अ इंसिजन टू हैव एंट्री इनटू द स्किन बैरियर. सेकंड वाले से क्या है, प्रेशर डिपेंडेंट फिल्ट्रेशन ऑफ पेनिट्रेटेड स्किन कैपिलरीज and pressure dependent excretion. Second section is related to excretion. And after removal of the cup, the anatomical site will again be sterilized in parallel sterile gauze dressing, normally dressing can be done. उसके बाद कुछ कम से कम 10 मिनट के लिए प्रोसीजर परफॉर्म होने के बाद जो भी हमने देखा है कि डिजीनेस होता है, डिसोरिएटेड शॉक या बहुत सारी चीजें जो मेजर उसके बाद होती है, वो ऑब्जर्वेशन करने के लिए, वो देखने के लिए हम उसे 10 मिनट तक रखेंगे. और कुछ लोग, कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जो साइकोलॉजिकली इस चीज में इन्वॉल्व होते हैं, उन्हें लगता है कि अगर इतना ब्लड निकल गया हमारी बॉडी से तो हमें चक्कर आना जरूर लाजमी है या हमारी हमें तबीयत खराब हो जाएगी. इस चीज के काउंटर के लिए हम उन्हें ORS फ्लूइड या कुछ भी वाटर रिप्लेसमेंट के लिए हम उनको दे देंगे वहां पे और थोड़ी सी काउंसलिंग करेंगे कि सब ठीक है, सारी चीजें प्रॉपर है और दे कैन ऑल्सो कम फॉर द नेक्स्ट विजिट एज़ वेल. फॉलो अप विल बी डन एज़ आई ऑलरेडी टोल्ड ऑन फिफ्थ डे. और फॉलो अप में जो कंप्लेन आएगा पेशेंट, उसी नंबर से स्किन चेंजेस नोट किए जाएंगे, वहां पे प्रेशर वाला नहीं होगा, प्रेशर चेंजेस सिर्फ फर्स्ट वाले में होगा. प्रिकॉशनरी मेजर
वही इमरजेंसी किट जो हमने बताया मैंने बताया था दैट विल बी हैंडी एंड इफ एनीथिंग ऑकर्स दैट विल बी यूज्ड एज पर द नीड. उसके बाद जो भी हमारा डेटा कलेक्ट होगा वो एप्रोप्रिएट स्टैटिस्टिकल टेस्ट जो है उसके अकॉर्डिंग हम करेंगे जो भी डेटा है. अब ये है पायलट स्टडी. मेरी स्टडी से पहले एक और स्टडी होगी दैट इज नोन एज पायलट स्टडी. वो देखने के लिए कि जो हम प्रोसीजर या जो भी हम सारी चीजें जो मैंने आपको बताई वो करने जो जा रहे हैं वो उसी तरीके से वो प्रॉपर फॉलो या इम्प्लीमेंट हो पाएंगी या नहीं या वहां जाके कोई प्रॉब्लम ना हो जाए. सो दैट इज व्हाई आई विल बी डूइंग पायलट स्टडी ऑन 15 पेशेंट बिफोर माय एक्चुअल मेन रिसर्च. एंड द एम ऑफ द पायलट स्टडी विल बी क्वांटिटेटिव मेजरमेंट एंड एनालिसिस ऑफ इफेक्ट ऑफ प्रेशर एंड ड्यूरेशन ड्यूरिंग हिजामा critical. The purpose of this pilot study is to determine a reference rate or optimum pressure to minimize the possible adverse effect of procedure and to test the future feasibility of the main study. जो मैंने अपने चार ranges बताए हैं मैं उस range पे काम करूंगी. But अगर pilot study में हमें लगा कि उसमें जो highest range है या lowest range है उससे नुकसान या कोई कुछ फायदा है कुछ नहीं हो रहा तो उसके accordingly मैं अपनी main study में वो चीज proper कर पाऊंगी. मतलब जो भी adverse effect है या जो भी इसके साथ problem आने वाली है वो मैं यहाँ पे पायलट स्टडी में करके आई विल बी प्रिपेयर्ड फॉर माय मेन स्टडी. 15 पेशेंट है 5 ग्रुप है तो 3-3 पेशेंट रहेंगे एक ग्रुप में पायलट स्टडी के पहले. नाउ कमिंग टू द एनेक्सेस देयर आर 4 एनेक्सेस दैट आर रिलेटेड टू माय सेंस इट इज अ क्लिनिकल रिसर्च केस रिपोर्ट प्रोफॉर्मा कंसेंट फॉर्म एज आई विल मशीन एंड इक्विपमेंट्स दैट आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड एंड द लास्ट वन इज माय टोटल एक्सपेंडिचर. This is a consent form where we have taken the demographical details and clinical information, proper history regularity, complaints, history of present illness, relevance of past illness. But these studies will be in relation to skin changes, CNS and musculoskeletal. And all the tests for them, all the tests and these will be collected. And a consent form will also be signed by the patient, concerned patient. Now coming to the primary expenditure, I have divided my expenditure in 4-5 categories. Depending upon its need and priorities, primary expenditure is my main priority where this is the costing of my initial machinery that I'm going to use for this study. The electric cupping device, hygrometer, portable dermoscope, manometer and sterilization chamber all costing me around only 59,000. And secondary expenditure and essential consumable items, this I have given as a reference that no reference, but these will be available and are available and the hospital can make them available for my research. Disposable cup, heater in ointment, gauze, piece, cotton, these are essential consumable items. I have given one estimated amount, but I don't think that this will be because this will be made available to me by the hospital itself. Tertiary expenditure, the emergency kit that I have written, that this is also available in our laboratory, and if not, this will be made available by the hospital. And investigation expenditure. Investigation and investigation, if we are talking about the hemoglobin, BTCT, platelet, these tests are already being performed in our lab, so the patient will be sent to the labs for these investigations. So, miscellaneous comes through the setup of the lab, the Hijama lab. It needs trays, sterile drums, trolley, fitting with flask, chair, examination table. These are all the tools for the setup of the Hijama lab. Now, coming to the total expenditure, is excluding the miscellaneous one, we have primary, secondary, tertiary, and investigation. It's approximately 6 lakhs, but only we have to focus on the primary expenditure, that is 59,000. Important asset for this research, and this should be made available if available at all. Otherwise, they have to be taken from outside, and then we can continue with our research. This was my expenditure, and now coming to the conclusion, I think which all you might are waiting so eagerly. Hijama is a simple, effective, non-drug therapy which is now being exercised extensively and comprehensively by Unani practitioners. This we all know. And various resource papers are available in support of pressure and duration in regard to cupping therapy. There are numerous papers you can go and find out on internet, PubMed and pressure related, duration related cupping therapy, but not in relation to Hijama. There is no such paper in Hijama in relation to pressure changes or duration or skin mass. However, no guidelines have been procured in relation to Hijama that talks about the exact pressure at varied points, skin changes in relation to pressure, cup size and duration. So I'll try to contemplate various safety measures and barriers in regard to pressure, duration, and skin changes involved in this process.
That will be all. These are my references. So if you are up for any discussion, you can go for it. That will be all for today. Thank you. Before going to discussion session, I would like to ask Does Vidyama cure snoring? Research can be done on this. We have the same size of